Welcome to another side event. This is in Pakistan. Is a ruling country. Some strange reason we don't want to give up the rural bit. We love to think we're a ruling country, but I'm not sure if you're a ruling country. But nevertheless, we're a ruling country. Because somehow we all want to be a ruling country, I don't know why. Nevertheless, we have these cities now. Istanbul being one, Lahore being another one, which are kind of trying to grow, and they have this thing which is very important. All these cities are always making master plans. And you make another master plan. And the judiciary is obsessed with master plans too. So we've called Mr. Zafar Iqbal, director of TV, right? Yes. And mashallah, one of the now people involved in master planning, the director of master planning. And we've called a number of these young people, rebels who take a different viewpoint, to try and see what we can learn. FIDE is, you know, very important institution, getting old and dying. That's like the point. It's an important institution. It was, it housed people like Mahmoud Hassan, Tatar disease, and Alistair Rahman, and etc. Many important, A.R. Kamal, many important economists. It created a number of important policy memes, one of which is a 22 family that everybody at least at a certain age remembers. 22 families changed the way Pakistan happened, and it also was formed the basis of the Bangladesh debate, many things. So FIDE is an important area to think about development, economics. I don't know if FIDE is alive, but it's pretty soon that I don't think we need to think about development, but that's besides the point. So one of the key things in development that I learned in school was that development is a city phenomenon. Rural areas don't develop countries, do what you think. Rural areas are only there to tend people in cities. And development happens in cities. Now we can again debate that, but that's a different debate. The question is, how do we configure our cities? Our cities are configured to not have good people. तो जाहिर सा ये पहलू हम चलेंगे कोशिश अब तक ये है कि आप बड़ी सक्सेस की हमें बताइए कि आप क्या कर रहे हैं ऐसे पहले बता दें So then you can go in the panel, you want to make it much more interactive and see what master planning is. It's not about the master plan, yes, it's not about the master plan, it's not about the master plan, it's not about the master plan, actually, it's not about the master plan. It's not about the master plan, it's not about the master plan. In 1960, we should live in 1960, and we should live in 1960. We should have all the air conditioning, and all our modern technology, and all the computer ships, and all in 1960. तो बताइए सर कि आप हाउ वुड यू डिस्क्राइब लेट्स मेक दिस पैनल वेरी इंटरेक्टिव इफ पॉसिबल तो आप हमें 5-10 मिनट में बता सकते हैं कि मास्टर प्लान है क्या एंड देन व्हाई व्हाट इज इस्लाम अबाउट डूइंग अबाउट दिस मास्टर प्लान व्हाट आर द वेरियस सिटीज डूइंग अबाउट मास्टर प्लान हाउ शुड वी थिंक अबाउट मास्टर प्लानिंग एंड हाउ इज मास्टर प्लानिंग सो इम्पोर्टेंट फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट थैंक यू वेरी मच सर फॉर इनवाइटिंग मी टू हैव अ डिस्कशन ऑन द current issue of master planning, especially the master plan of Islamabad. Master planning होती क्या है? Master plan एक diagram होती है, जो कि एक शहर का किसी भी शहर का मुस्तकबिल का जो नक्शा है वो बनाते हैं कि ये मुस्तकबिल में शहर जो है वो किस तरफ को जाएगा और इसके अंदर किस किस्म की जो है वो स्ट्रेटेजी डेवलप होंगी सिटी का कैरेक्टर क्या होगा और इसमें उस कैरेक्टर को देखते हुए आगे डेवलपमेंट कैसे चलेगी वो डायग्राम जो है वो सपोर्ट करता है उसके साथ एक रिपोर्ट होती है जिसको मास्टर प्लान रिपोर्ट कहते हैं वो आगे ब्रॉडर गाइडलाइन डिस्क्राइब करती है जो कि डायग्राम के ऊपर नहीं आ सकती पाकिस्तान में मास्टर प्लानिंग जो है वो इंट्रोड्यूस तो पहले कराची में भी कुछ प्लान जो है वो बने लेकिन जब इस्लामाबाद बनाया गया उस वक्त जरूरत महसूस हुई कि इसका मास्टर प्लान जो है वो पहले बनाया जाए फिर शहर बसाया जाए कैपिटल ऑफ द कंट्री किस तरह का होना चाहिए
कहाँ पे होना चाहिए, क्या उसका नेचर होना चाहिए, इसके लिए बड़ी डिबेट्स की गई और फिर कंसल्टेंट्स हायर किए गए जिन्होंने ये सारा काम किया। 1960 में फेडरल कैबिनेट ने इसकी अप्रूवल दी, मास्टर प्लान और उसके साथ सपोर्टिंग जो थी रिपोर्ट, वो रिपोर्ट उन्होंने अप्रूवल दी, जिसमें इस्लामाबाद के तीन पार्ट्स थे। एक इस्लामाबाद जो कि कश्मीर हाईवे से नॉर्थर्न साइड के ऊपर था, दूसरा इस्लामाबाद पार्ट जो कि इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे की ईस्टर्न साइड पे था, और थर्ड जो है वो रावलपिंडी जो कि पहले से एग्जिस्ट कर रहा था, जिसमें इस नए शहर को फीड करना था, ये वो उसकी कंस्ट्रक्शन के लिए उसको फीड करना। आफ्टर द सून आफ्टर इट इज अप्रूवल 1963 कैपिटल साइट का जो एरिया डिक्लेयर किया गया, कैपिटल ऑफ द रिपब्लिक डिटर्मिनेशन ऑफ इंडिया ऑर्डिनेंस 1963 उसको प्रमोट किया गया, और उसमें जो एग्जिस्टिंग इस्लामाबाद की लिमिट्स हैं 906 स्क्वायर किलोमीटर वो इसकी डिटर्मिनेशन कर दी गई कि ये कैपिटल साइट होगी, और रावलपिंडी का एरिया जो कि ओरिजिनल मास्टर प्लान में शामिल था उसको एक्सक्लूड कर दिया गया। रावलपिंडी ने फिर अपने मास्टर प्लान्स बनाए, इनको जो मास्टर प्लानिंग कर दी थी टॉक्सिकस ने उसको उन्होंने कंसिडर नहीं किया, फिर उनके अपने तरीके से वो प्लान उनके बने, मुख्तलिफ उनकी इम्प्लीमेंटेशन जो है ना वो अगेन एक है कि किस तरह की। इस्लामाबाद का जो मास्टर प्लान था जो कि 1963 उसके तहत ऑर्डिनेंस के तहत उसको डिलिमिटाइज कर दिया गया, उसके अंदर एनवायरमेंट शुरू हो गई, सेक्टर जी 5G 6G 7 ये पहले सेक्टर्स बने, में जो है ना वो डेवलपमेंट शुरू हुई, ब्लू एरिया जो है वो बनाया गया, जो आइकॉनिक बिल्डिंग्स हैं जो शहर की बल्कि कंट्री के जो है ना वो एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज से हमें सर्व करना था वो बनाई गई। इस तरह फिर आगे शहर एक्सपेंड करता गया जो कि ग्रेट आयरन पैटर्न के ऊपर टॉक्सिडस ने प्लान किया, बिल्कुल उसी तरीके से सेक्टर वाइज स्ट्रेटेजीज के तहत जो है ना वो चलता गया, अंटिल 11th सीरीज जो है वो डेवलप हो चुका हुआ है। फिर आगे कुछ एक्विजिशन के प्रॉब्लम्स आए जिसकी वजह से फर्दर डेवलपमेंट वो फिर उसमें स्टॉप हुआ। क्यों हुआ? 1979 में इस्लामाबाद के अंदर लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया, इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट एक्ट 1979, जिससे इस्लामाबाद में लोकल गवर्नमेंट सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ, और जो इस्लामाबाद का एरिया अदर दैन द सेक्टोरल एरिया था उसको यूनियन काउंसिल्स में तकसीम कर दिया गया, 12 यूनियन काउंसिल्स बनी। यूनियन काउंसिल्स ने अपनी उनकी थी फंक्शन थे उन्हें परफॉर्म करने थे, जिसमें एक इलेक्शन एंड री इलेक्शन ऑफ बिल्डिंग्स भी था, उनकी स्कीम मुख्तलिफ जो थी रूरल एरिया की उनकी उन्होंने प्लान करनी शुरू कर दी, तो रूरल एरिया में डेवलपमेंट शुरू हो गई इनफैक्ट उस ऑर्डिनेंस के तहत। तो एक ये मास्टर प्लान के अंदर जो है डुप्लीकेशन ऑफ पावर्स जो है वो 1979 तक तो एक ही थी, उसके बाद सेकंड इंटरवेंशन भी 1981 में जब इस्लामाबाद को डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किया गया, और फिर जहाँ पे इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी वो बना, उनकी फिर अपनी एक जुरिस्डिक्शन जो है ना वो बनाई थी, पहले सारे के सारे फंक्शन जो थे वो चेयरमैन सीडीए के पास होते थे, फिर ये एक जो है वो आईसीटी बनने से जो है ना पावर्स और तकसीम हो गए। इसके बाद 1992 में इस्लामाबाद के अंदर एक मेजर इंटरवेंशन इंट्रोड्यूस की जाती है जिसको जोनिंग कहते हैं, इस्लामाबाद को 5 जोन में तकसीम किया गया जो कि सेक्टोरल पैटर्न है, जोन 1 अप टू जीटीओ
G-series northern area of Kashmir Highway, then H and I-series components. इसको जोन वन में किया गया, सेकेंड यूज के लिए ये थी कि ये CDA इसको अक्वायर करेगा, उसको डेवलप करेगा. जोन टू अक्रॉस द जीटी रोड नॉर्दर्न साइड ऑफ कश्मीर हाईवे, इसके लिए स्ट्रेटेजाइज किया गया कि जो है वो हाउसिंग का प्रेशर बढ़ रहा है, CDA उसके साथ कोप नहीं कर रही, तो प्राइवेट सेक्टर को अलाउ किया गया कि वो सेक्टोरल पैटर्न के तहत इस एरिया में ज़मीन परचेज करके CDA से जो है ना वो परमिशन देके हाउसिंग स्कीम बना सकती हैं. लेटर ऑन उसके बाद फिर जोन थ्री था. जोन थ्री था नॉर्दर्न साइड ऑफ मरगला एवेन्यू, मरगला हिल्स का एरिया, इसको प्रिजर्वेशन एंड कंजर्वेशन फॉरेस्ट और इस किस्म के एक्टिविटीज के लिए एलोकेट किया गया और इसमें कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जो है वो बैन कर देंगे. जोन फोर जो सांबल का नेशनल पार्क एरिया था उसको जोन फोर डिक्लेयर किया गया और इसमें एग्रो फार्मिंग, एनवायरमेंट इंस्टीट्यूट्स, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज वो अलाउ की गई. एग्रो फार्मिंग इसका मेन फंक्शन था और रिसर्च एनवायरमेंट इंस्टीट्यूट जिसमें NIRC और NIF वगैरह इस किस्म के ना वो इंस्टीट्यूट भी बने जो कि ओरिजिनल मास्टर प्लान में भी यही उसका कैप्चर था. जोन फाइव ऑन बोथ साइड्स ऑफ जीटी रोड एंड इन दी वेस्ट ऑफ इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे प्रवास साइड का एरिया, उसको भी अलाउ किया गया कि यहाँ का डेवलपमेंट प्लान बना के तो यहाँ प्राइवेट हाउसिंग स्कीम्स अलाउ की गई हो जाएंगी. CDA से अप्रूवल करने के बाद ये हाउसिंग जो है ना एक पैरेलल प्रोवाइड करेंगी इस्लामाबाद के सिटीजन के लिए. लेटर ऑन 2010 में एक और इंटरवेंशन हुई कि इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट है उसमें एक केस हुआ और उसके तहत CDA ने फिर सब जोन को जो है उसकी सब डिविजन की और उसको चार जोन में डिवाइड किया, सब डिवाइड किया ABCD. और ये जो है वो एरिया वो था जहाँ पे के गवर्नमेंट की अल स्कीम्स थी वो बनाई गया, जो पानी स्कीम है, नेरासी है, नलिया वगैरह किस्म की बनी हुई हैं. ये सब जोन ए, फिर जो प्राइवेट एरिया है अलोंग द एक्सप्रेस हाईवे एंड अलोंग बारा टो अलोंग मरी हाईवे, तो ये एरिया सब जोन बी कहलाया और यहाँ पे हाउसिंग प्राइवेट हाउसिंग अलाउ हुई. सब जोन सी जो है इनके साथ आगे लेफ्राड रोड है उसके राइट लेफ्ट के ऊपर सब जोन सी एंड सब जोन बी जो है सिमली डैम रोड, उससे सिमली डैम रोड उससे ईस्टर्न साइड पे यहाँ पे जो फॉरेस्ट एरिया है भी डोमिनेंट ग्रीन एरिया है, इसका कैरेक्टर जो है वो ग्रीन डिक्लेयर किया गया. तो ये 2010 की इंटरवेंशन हुई. इन द मीन टाइम इससे पहले जो कि मास्टर प्लान था रिवाइज होना था आफ्टर एवरी 20 ईयर्स, उसके लिए एफर्ट्स CDA ने की. पहली एफर्ट जो है वो 86 में की गई, 86 में स्टार्ट हुई इसकी रिवीजन. CDA ने इन हाउस ये रिवीजन की जिसमें मुख्तलिफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन UNDP वगैरह के इन्होंने भी हेल्प किया, इसमें यूएन हैबिटेट ने हेल्प किया, इवन जो थे ओरिजिनल कंसल्टेंट्स ब्लॉक्स एसोसिएट्स वो भी आए. तो एक रिपोर्ट बना के सबमिट कर दी गई गवर्नमेंट को फॉर अप्रूवल. वो अप्रूवल नहीं हो सकी, गवर्नमेंट जो है वो चेंज हो गई, प्रायोरिटीज चेंज हुई, वो रिवीजन वहाँ पे स्टक हो गई. उसके बाद फिर दूसरी CDA ने एफर्ट की 2005 में कंसल्टेंट हायर हुए और उन्होंने सर्वेस करने के बाद अपनी एक रिपोर्ट बना के गेंद, क्योंकि मास्टर प्लान जो है वो अप्रूवल होना होता है फेडरल कैबिनेट से, तो उसके अलावा CDA अपने तौर पे उसकी अप्रूवल नहीं कर सकती. CDA जो है ना वो एक बना सकती है प्रपोजल, लेकिन अप्रूवल जो है वो फेडरल गवर्नमेंट से लेना होता है. फेडरल गवर्नमेंट को सबमिट किया गया, अगेन वो अंडर डिस्कशन रहा वहाँ पे मुख्तलिफ जो है ना वो उसके कमेटीज इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटीज बनी, उन्होंने डिस्कस किया. अब ये अंडर डिस्कशन था कि गवर्नमेंट अगेन जो है ना वो बदल गई, फिर मास्टर प्लान जो है ना वो वहीं का वहीं पड़ा. अब गवर्नमेंट ने दोबारा कोशिश की है कि इसको इमीजिएटली किसी न किसी तरीके से
तो इसके लिए गवर्नमेंट ने एक कमीशन बनाया। जरा हाथ खड़ा करें, आप लोग कितने लोग सोचते हैं कि मास्टर प्लानिंग होनी चाहिए और बहुत अच्छा काम हुआ है? हुआ या नहीं हुआ मास्टर प्लानिंग? सवाल सवाल मैं सवाल पूछता हूँ, आप लोग मास्टर प्लानिंग इज अ गुड थिंग, मतलब यहाँ बहुत हो रहेगा, 8-10 बजे है, हम ये कितना थिंग मास्टर प्लानिंग इज नॉट वर्थ डूइंग? नोबडी 2-3-4 फिर बैलेंस ही है, बट मेजोरिटी ऑफ यू डोंट हैव एनी आइडिया, majority don't care about the master planning or anything. Sir, in fact, is it a master plan if you're going to be revising it after every 20 years? Good point. Okay. Achha, so, ye, ab chale, ye toh ho gaya. So, now the other thing that I think even the Gurkul Sheik ka, jo baat nazar aa rahi hai, is that we're saying that if the master planning aisi ho rahi hai, ki aapko baar baar revise karna padega, aur baar baar aapke haath se baat bahar nikal jati hai, so ye master planning, is it really something that you can do? तो थोड़ा सा वरना फिर Sir, could you see, I'll share with the audience a brief history of master planning. Master planning started really 1800 something 90 or 1900 something mein during start hui hai. Aur us waqt jo challenges the zamane mein bahut shahar London bana master planning nahi thi. 150 saal pehle jab fast coaches pe log sawari karte the aur us waqt chimneys use hoti thi, coal fire hota tha within the houses. तो लंदन में एक क्राइसिस, पब्लिक हेल्थ क्राइसिस हुआ था, एनवायरमेंटल क्राइसिस, और बड़ी कंजेस्टेड स्ट्रीट्स होती थी और जो डेथ डेथ और वेदर कंडीशन जो है ना उनकी वजह से टू बैलेंस दो नेगेटिविटीज। तो उस वक्त के प्लानर्स को एक बात समझ में आई कि मास्टर प्लानिंग होनी चाहिए। तो मास्टर प्लान उसके बाद जो भी शहरों के लिए बने हैं, देवर मोस्टली फॉर द ग्रीन फील्ड डेवलपमेंट्स to have road infrastructure in that, कि आप एक रोड्स को ले राउंड कर दें और रेजिडेंशियल एरिया इंडस्ट्रियल एरिया को आप प्री डिफाइन कर दें। उसके बाद वर्क चेंज हो गया, मास्टर प्लान किताबों में लिखा है 30 साल पहले भी उन्हें पढ़ाया जाता था कि दुनिया में 4-5 बड़े अच्छे मास्टर प्लान बने हैं, चंडीगढ़ अहमदाबाद या कैनबरा और इस्लामाबादी जो सिटी। तो जब डॉक्सीडस ने इस पर जो भी काम किया, हम उसको लेट्स मूव फॉरवर्ड हम उसको बोल रहे हैं कि उस वो दैट वाज रेलेवेंट इन दैट टाइम, क्योंकि उस वक्त कार को कम्युनिटीज डेवलप हो रही थी, अपार्थिड प्लानिंग थी अमेरिका में भी कि किस तरह गरीब लोगों को अमीरों से अलग रखना है। तो गाड़ियाँ, चूँकि अमेरिका की पूरी वो मोटर इंडस्ट्री थी, तो उसको प्रमोट करने के लिए वो सारी मास्टर प्लानिंग होती थी, वाइड एवेन्यूज और पार्किंग लॉट और ज़्यादा कम्यूटिंग डिस्टेंस। तो सिटी डायनामिक्स भी इतनी तेज़ी से चेंज नहीं होती थी। जब 60s में मास्टर प्लान इस्लामाबाद का बना, तो हमारा भी लाइफस्टाइल बड़ा डिफरेंट था, ऐसे एयर कंडीशनिंग नहीं थी और बहुत सारी चीज़ें नहीं थी। उसके बाद जो इमर्जिंग थॉट्स हैं अभी, वो आ रहे हैं कि मार्केट अर्बनिज्म, कुछ जो टूरिस्ट हैं, जो कंटेम्प्रेरी और प्रोग्रेसिव लोग हैं, वो सोचते हैं कि बेसिकली सिटीज आर formed by the economic activity. People move in, brain move in from rural areas or other smaller cities to big cities. They cluster, they gather, they converse, they innovate. All say ideas or जिस तरह Silicon Valley की development है, ये सारे phenomena हम सब लोगों के सामने हैं। तो बजाय ये है कि हम लोगों की जिंदगियों को एक command urbanism के through हम guide करने की कोशिश करें कि भाई CDA या फेडरल कैबिनेट ने ये मास्टर प्लान बना दिया है, अब आप 2 मंजिला मकान में ही रहेंगे, आप दुकान नहीं बना सकते, यू कैन हैव कैनॉट हैव दी वेंडर्स आउटसाइड योर स्ट्रीट्स, आपकी नाइट लाइफ नहीं हो सकती, आपके बच्चों को लाजमी बीकन आउट गाड़ी में बैठ के जाना है, देयर शुड नॉट बी एनी स्कूल बसेस, और जो नौकर हैं उनको शहर से बेहतर आप बाहर ही निकाल दें और ब्रिंग इन रोबोट्स। तो
मैं तीन चार बेसिक क्वेश्चन है, वो लोग कहाँ रहते हैं मास्टर प्लान में, जो आप लोगों के घरों में काम करते हैं, जो जो कैनॉट अफोर्ड टू लिव इन दी इस्लामाबाद। दूसरी बात ये है कि एक अक्सर मैं सुनता हूँ ये बात, तो ये शहर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पजेज के लिए, तो जस्ट गो एंड पास दी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जिस बंदे की सरकारी नौकरी ख़त्म हो जाए उसको इस्लामाबाद से फौरन निकाल दें। अब इस्लामाबाद की तीसरी जनरेशन इस शहर में रह रही है, जो मुझे आई डोंट हैव दी एग्जैक्ट डाटा, लेकिन मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है कि दे आर नॉट एंगेज इन दी पब्लिक सेक्टर, दे आर वर्किंग इन दी आईटी, दे आर एंटरप्रेन्योर, दे आर डूइंग बिजनेस। तो आप उन लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं? दूसरी ये एक बड़ी जरूरी बात है, व्हाई द फेडरल कैबिनेट हैज टू नोटिफाई और अप्रूव द मास्टर प्लान, इट शुड बी अ सिटीजन जॉब। और जितनी भी हमारी कमेटीज बनती हैं उनमें मैं अक्सर देखता हूँ कि वो लोग जो, तो इसका मतलब है कि हम अमीर लोगों के लिए अलीट प्रो प्लानिंग कर रहे हैं, ये 2-3% लोगों के लिए, और या शायद हम हमारे प्रयास के लिए यह सारा काम कर रहे हैं। मैं आपसे पूछूंगा तो क्या दुनिया में London, you know, Frankfurt, etc., they have a master plan, and do they, are they also able to meet with forecasting demands? For example, देखिए मैं तो देखता हूँ कि हमारे शहरों में स्कूल बनेंगे, मतलब इस्लामाबाद लाहौर का मास्टर प्लान बनता रहा, पर स्कूलों की इतनी शॉर्टेज है कि घर घर में स्कूल बनेगा, फिर जलसा करके पैसे निकाल देंगे, दुकानें भी शॉर्टेज है। मैं देखता हूँ हर चीज़ की शॉर्टेज है, मतलब आप देख लें फॉर एग्जाम्पल सिनेमाज की शॉर्टेज है, तो मास्टर प्लान के ऐसे होते हैं जिसमें शॉर्टेज भी नहीं है। And our master plan, a remnant of central planning, or your market development, we are talking about, what kind of things? Is this something that Roshni can do? Assalamu alaikum. Is this working? Assalamu alaikum. It's not working. I'm not sure. Why not working? Why not working? I think so. Hello. Okay. One question you posed, so I'll begin with kind of slightly restructuring that question. आई नोटिस दैट आपके दोनों सवालों पे कहीं पे भी ना हाथ नहीं है उठे मेजॉरिटी ऑफ द पीपल, दैट्स प्रॉब्ली नॉट स्ट्रेंज, दैट्स प्रॉब्ली बिकॉज द क्वेश्चन नीड्स रीफ्रेजिंग। मास्टर प्लान इज वोकैबुलरी वाइज, व्हेन वी से वेदर यू आर प्रो मास्टर प्लान और एंटायर मास्टर प्लान, दैट डजंट मीन वेदर यू आर प्रो प्लानिंग और एंटायर प्लानिंग। मास्टर प्लान इज अ वेरी टेक्निकल टर्म एंड इट्स ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस। इट गोज beyond question that cities do need to be planned because it's one of the most complex organisms and it changes every couple of seconds. The demographic character of the city changes, economic profile changes, so obviously we require some form of planning. Master plan is, Nadeem saab ne bahut achhi tarah explain kiya, I don't want to reiterate the things that he said. There's a new form of planning that the cities that you've just mentioned, I had the fortune of working for a short period of time with New York City Department of City Planning. So I have some insight into how these particular different dynamic cities that we call them are operating, because you constantly have to play catch up with what the private sector is coming up with. Pehli baat to ye ki the new term that we kind of use, and while we're speaking it probably will be obsolete ho rahi hai, is comprehensive planning. You don't completely leave the cities ki wo organically jaise chahe waise market demand pe kaam karti rahe. You have an intricate balance between regulation and flexibility. You make room for the private sector and the city's actual citizens and stakeholders to have a say in how the city will be formed, but you regulate it enough that they don't harm the environment, let's say, that they're still kind of in line with the overall vision or the requirements that the city is supposed to fulfill, or the service delivery doesn't fall short, and so on and so forth. So now my question is, do you think there should be some form of planning? Yes. So we all... No, ask the other question too. Should there be no planning whatsoever? मैं जस्ट इतनी सारी, देखिए आप मॉडरेटर, आप
लोगों के ऊपर एक चीज जो थोपे नहीं मॉडरेट करें लोगों को लोगों से सुने दिस इज टाउन हॉल दिस इज सिटी टाउन हॉल दे टेक इट एज टाउन हॉल I am moderating and I am moderate that you will not speak again. Okay? Now let's be serious. ये बड़ी गलत बात है जैसे आपने So, जिस तरह अभी नदीम साहब ने कहा था both the Nadeem Saabs have been saying this, कि participation of the citizen itself is important. So, in the comprehensive planning, there are three important components here. A, you need to have flexibility, at the same time, have some regulation. That intricate balance is important. Then the other thing that you need is citizen participation. That, unfortunately, is something that we don't get to see. Ahmed Iqbal Sahib is here. He's been a part of some initiatives that we're doing. Hum blue area pe kuch kaam karne ki koshish kar rahe hain. The idea is to bring the citizen voice in and ask you guys how you want your city downtown to be like. I believe master planning mein bhi ye visioning exercises honi chahiye. I know there have been a couple of visioning exercises, but A, are they representative of the entire stakeholder community? I really doubt that. Bahut kam log usme participate karte hain. So again, some form of planning is required. How we do it is important. Whether we should stick to master plans or comprehensive planning should be the question raised. Then the other thing that you mentioned is, I remember, what you need to have is, I don't understand why Islamabad has these huge zones, zone A, zone B, zone C. I do know that cities all over the world do work like that. But for instance, in city planning, what we used to do was, there's a very comprehensive document of zones where you have probably hundreds of different zoning regulations, and the city government throughout the year determines how the character of a particular neighborhood has changed and whether or not its zone, whether it's R7A, let's suppose, a particular zone that has mixed-use development, or it should be, I don't know, R7-1, which is only residential two-story houses. So the point is that the comprehensiveness of the zoning regulation shouldn't be a plan. It should be a document, and which form of zoning should be applied to every neighborhood should be very flexible, and you shouldn't need to wait 20 years to change the particular zoning regulation of a neighborhood. And one last thing that I would like to say is the fact about public participation. Hamare paas town halls ka koi concept nahi hai. We have union councils now, but how effective our local government system is, that's something that we need to really think about. And this constant tussle between CDH and MCI is probably, and this overlap in mandates for service delivery, these things really need to be addressed, whether in master plan or in comprehensive plan, however you want it to be. And just one last thing. 20 years ago, nobody knew what Uber was. Uber didn't exist. Your cities are restructured digitally in the past couple of, in the past one decade, let's say. 5 years ago, hamare paas Uber nahi tha. Now, the way we look at our public transit is very different. The communication infrastructure over the years, over the decades, have changed massively. So even 20 years of master planning, it does not make sense to me, because we have to play catch up with our private sector, with our digital infrastructure of cities, and 20 years is just, it's to me, it's unacceptable. Thank you. Sorry about that. We have to have some discipline in a discussion. Anybody can get up and take over the discussion. That's kind of very sad in this country, that everybody feels that he must have the say. Yeah, next time we have a forum and have a moderator, you moderate yourself. But anyway, I think I have given us a very good overview of master planning, offlining, or comprehensive planning. The problem that we've learned in planning through the years, so be planning or our planning or planning all over the world, is that planners are always behind the curve. As Maya said, Uber comes in, various things come in. So planners are always behind the curve. So Naveed, where do you stand? Would you stand for planning or against planning? So I personally think every city or every individual has to plan. The right question is,
that how should that planning be done actually. Or we have to think about the future. All of us think, yes, students are away and they thought that they will come at the bite and they learn and they go on, they will make some career somewhere. Obviously things change, or accordingly they have to then change that planning as well. So we see that we broadly, you know, that plan something. लेकिन हमें से हर कोई बंदा इस तरह से डायग्राम्स बना के या इकोनॉमिक मॉडलिंग करके फोरकास्टिंग करके नहीं प्लान बना रहा होता. सो व्हेन यू डू एट अ सिटी लेवल ऑब्वियसली दिस इज वी हैव टू डू इट कलेक्टिवली. तो प्लानिंग जो है वो सम फॉर्म ऑफ, जिस तरह इन्होंने कहा अगर हम उसी को डिफाइन करें कि वी हैव टू थिंक अबाउट द फ्यूचर ऑफ आवर सिटीज. सो फॉर अ मोमेंट आई थिंक वी नीड टू फॉरगेट दैट व्हाट इज द राइट टूल फॉर दैट थिंकिंग. So Zafar Sahab said that master planning is that tool for thinking about the future of cities. So I think that's a legitimate sort of objective that we have to think about the future. लेकिन उसमें issue जो आता है वो ये आता है कि how to do it. So जिसका answer नहीं है हमारे पास. Second उसमें question आता है who to do it. किसने करना है? Who should have a right to think about the future of our city in which we are living? जब मैं हु की बात करता हूँ तो आई वुड आल्सो लाइक टू शेयर विद यू, अभी एक नई कमेटी बनी है जो लास्ट कमेटी थी मास्टर प्लान की, उसमें ये अयूब कतब साहब भी थे. सो आई आल्सो अटेंडेड वन ऑफ द टाउन हॉल मीटिंग्स, दे डिड कंसल्टेशन, उन्होंने वेबसाइट पर भी डाला. बट समटाइम्स वी थिंक दैट डूइंग दिस कंसल्टेशन, डूइंग पुटिंग समथिंग ऑन द वेबसाइट इज एक्चुअली अ राइट कंसल्टेटिव प्रोसेस. सो प्रोबेबली वी नीड टू लर्न हाउ टू रियली डू इट. तो वो जो कमेटी बनी थी, व्हेन आई सैट विद दैट कमेटी इन दैट टाउन हॉल मीटिंग, सो आई पोस्ड द क्वेश्चन दैट हाउ मेनी वुमेन आर मेंबर ऑफ दैट कमेटी एक्चुअली. सो देयर वाज ओनली वन एक्स ऑफिशियो एंड शी वाज नॉट इन द कैपेसिटी ऑफ बीइंग अ वुमेन एक्चुअली, शी वाज इन द कैपेसिटी ऑफ सम डीजी ऑफ सीडीए. जो है ना, आई रेज दिस क्वेश्चन, तो मैंने कहा कि कितनी वुमेन है जो इसमें है. तो एवरेज एज जो है वो उस कमेटी मेंबर्स की जो सारे की होंगी, प्रोबेबली इट शुड बी समवेयर अराउंड 60. तो पाकिस्तान की मीडियन एज है 23.5. तो वो जो 23.5 से सब नीचे लोग हैं, सो उनका काम बस सामने बैठ के सुनना होता है या उनका काम इस साइड पे भी बैठना होता है? सो दिस इज द क्वेश्चन. तो अभी उन्होंने रिवाइज किया, आई थिंक कुछ बैलेंस उन्होंने बेहतर भी किया, आई डोंट नो कितना बेहतर हुआ. इसी तरह आई थिंक द सेकेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज कि जो हम प्लानिंग करते हैं उसका इंपैक्ट क्या होता है. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट इंपैक्ट ऑफ दैट जोनिंग एज वेल, कि जो हमने इंपैक्ट, हमने जैसे कैसी भी जोनिंग कर दी, हमने मास्टर प्लानिंग व्हाटएवर वी डिड एक्चुअली, सो व्हाट इज द इंपैक्ट ऑन द लाइफ ऑफ पीपल ऑफ दैट प्लानिंग ऑन बिजनेसेस. तो वो भी एक क्वेश्चन है. और इसी तरह क्वेश्चन है कि जब हम प्लानिंग करते हैं तो उसके ऑब्जेक्टिव्स कौन सेट करता है, हु शुड सेट द ऑब्जेक्टिव्स, व्हाट शुड बी द ऑब्जेक्टिव्स. और उसके बाद एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हाउ ऑफ्टन वी नीड टू चेंज दोज ऑब्जेक्टिव्स. तो हम जब मास्टर प्लानिंग को समझते हैं, जनरली व्हाट इज द प्रैक्टिस, नो वन हैज रिटन दैट मास्टर प्लान शुड बी रिजिड और मास्टर प्लान शुड बी फ्लेक्सिबल. आई थिंक व्हाटएवर नेम वी गिव टू दैट मास्टर प्लान, सो इट शुड बी समथिंग दैट शुड इनकॉर्पोरेट दीज क्वेश्चंस. लेकिन जो प्रैक्टिस हो रही है, दिस इज द प्रैक्टिस दैट वी हैव इन पाकिस्तान. वंस वी डेवलप द प्लान वी ट्राई टू स्टिक टू इट. एंड वो जो जैसे जफर साहब ने बताया कि दे ट्राई टू रिवाइज दैट मास्टर प्लान, दे कुडंट डू इट. सो मास्टर प्लान्स की रिवीजन के प्रोसेसेस और वो सारा कुछ इतना लंबा बना दिया जाता है कि जब रियलिटी चेंज हो जाती है, एज डेमोग्राफी चेंज हो जाती है, टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती है, सो वी डोंट फाइंड यू नो दोज रिसोर्सेज, वी डोंट फाइंड दैट लिवरेज कि हाउ ऑफ्टन वी नीड टू. तो इसके लिए दुनिया में क्या हुआ कि मास्टर प्लानिंग को बजाय एक डॉक्यूमेंट अक्रॉस द बोर्ड बनाने के, सो जैसे कह रही है कि बड़े बड़े जोन के बजाय मायरा मेंशन, तो दे हैव स्मॉलर जोन्स रिलेटिवली, और वो स्मॉलर जोन्स और स्मॉलर नेबरहुड्स में डिवाइड करते हैं. सो दे गिव अ ब्रॉड पर्सपेक्टिव दैट व्हाट सॉर्ट ऑफ सिटी डू वी नीड टू शेप फॉर द फ्यूचर एंड देन लीव इट टू एट अ नेबरहुड लेवल. तो ये दिस इज समथिंग जो है. लेकिन उस मास्टर प्लानिंग के, आई जस्ट लाइक टू रीड वन स्टेटमेंट जो मैं पिछले दिनों एक आर्टिकल पे पढ़ रहा था. सो क्रिस्टोफर रूफो है कोई इसका आर्टिकल था. सो आई ऑलवेज शेयर दैट, बट वी नीड टू कीप दैट इन माइंड व्हाइल डूइंग प्लानिंग. सो क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन इज कि लाइफ इन अ मेट्रोपोलिस इज सिंपली टू कॉम्प्लेक्स, टू वेरिएबल एंड टू इफेमरल. इट विल इवेज इवन द मोस्ट केयरफुल प्लानिंग. If we want better, more beautiful cities, we must bring neighbors, developers, employers, and governments into the conversation. Our cities must be built through cooperation, not compulsion. So,
So planning means cooperation, planning should not mean compulsion. So that is my, I'll share a few more things I think the next round of questions. Imran sir, is this working? Imran sir? Imran Sultan Sahib is a civil servant, has been involved in running many cities, including Islamabad, including Cricket, etc. You can master times. So, how would you say, we can tell you about that, Mayra may be, which is an impossible task of planning. Would you agree or would you still go with planning? But I do. Phil Zafar Sahib will answer all these questions, give us a question. Sir, as said that our history is our future. So before understanding that we have two discussion, you know, we can say a part of the discussion. One side is Zafar Sahib who is telling something about the history that how Islamabad was developed. And the other panel who is saying that we should need to make our cities, citizen participation should be increased, or we should be making it more inclusive. So you know, just to tell that how that situation is grave, particularly for Islamabad, I would like to just, you know, share two facts from history. One is from the Ayub Khan's diary, and other is from the Dr. Ali's diary. That Ayub Khan wrote in his book that, you know, why he came up with, why we didn't make at that time Karachi our capital, and why we turned to Islamabad. That, you know, we need to understand that that will tell us that was the Islamabad issue. What is the issue with the citizen participation? So they thought at that time that why they didn't want to make Karachi capital, that it is too much industries, it is too much public, and we want to put government away from the citizen so that we can develop it. Then with this mindset, he asked the Dr. Sedis to come up with something. So Dr. Sedis writes in his diaries, and he himself made the outline of the G6 sector. They said that Pakistan country is basically rural, and their citizens right now don't know how to live in the modern cities, and then we can't put the rich people with the poor. So we want that the rich should be remained comforted. So that's why if you see in the G6, then you see that there are according to the different classes of the public servant, the accommodation was developed according to that. It means that when in the 1960s we started developing Islamabad, so that was not inclusive. But with the purpose, they wanted to keep the citizens away, they wanted to keep the public or masses away, that was something. And now, you know, our challenge is that, again, this is the city, and its first planning was done, then the development was done, and then citizens came. Unlike the Karachi or other city, when you see the citizens planning and development, all is going together, but this is the issue. So now in the 2015, when we come up to the SDGs, and we see that talking about the SDG number 11, that's very clearly saying that you need to have four things in your city. One, it should be inclusive, it should be safe, it should be resilient, it should be sustainable. So I think, sir, in this perspective, that our challenge is that we are having a mindset of 1960s where the Islamabad was purposely made to staying away and not inclusive for the citizen. And in 2015, we are citizens, they're demanding the largest say, and this is a basic debate that's going. Zafar sir, मुझे तो जो इस प्लानिंग की बातें सुननी है वहाँ पर एम सी प्लान गवर्नमेंट की बात सी प्लान बड़ा डिफिकल्ट टास्क हाउ यू गोइंग मैनेज दिस गोइंग फॉरवर्ड आपका शहर एक तो गाइडेड बाय डॉक्सी आरएस इस तो मैं पहले पूछो किसी को डॉक्सी आरएस का पता है कुछ मैंने अभी आने से पहले डॉक्सी आरएस पर थोड़ी रिसर्च की वो एक ग्रीक फिल्म फाइटर था थोड़ा बहुत उसकी प्लानिंग में काम किया उसकी कोई सिटी प्लानिंग में काम नहीं था उनके रिसर्च सामने फिर उसका भवन भी बड़ा हो गया उसको भी डोनर ने हायर किया था और वो डोनर क्या हायर किया जहाँ उसके एक ही काम है दुनिया में शानदार बनाया और उसको कोई सिटी नहीं बनाई तो एक ज्योति है पर हमने तो टॉक्सी आर्डर्स को सख्त टॉक्सी आर्डर बनाया सेम टॉक्सी आर्डर को तो हम तो उसका तो हम हर चैलेंज नहीं कर सकते तो अब आपके नया मास्टर प्लान बनाने जा रहे हैं आपकी सख्त जो कहते हैं हाउ आर यू बना लेंगे क्या जो बातें कर रही हैं नदीम साहब कर रहे हैं क्या कर लेंगे आप कैसे करेंगे देखिए ये जो मास्टर प्लान है जो इनिशियली बना है जिसको उस वक्त तो कोई सिटीजन है ही था कोई रेजिडेंट था ही यहाँ इस्लामाबाद का स्क्रैचेज से बनाया गया और उस वक्त जो का जी था उन्होंने सोचा कि ये शायद इस तरह का होना चाहिए वो मुख्तलिफ उन्होंने कमेटी उस वक्त बनाई सेक्रेटरी जो थे मुख्तलिफ हमारे 24-25 डिपार्टमेंट थे उन्होंने मिल के ना वो सारे सर्विस किए कि किस किस
तरह के हमारे लिविंग स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, इन प्लॉट साइज और किस तरीके से होना चाहिए, वो सारी स्टैंडर्ड उन्होंने बड़े सोच पर विचार करने के बाद ये सारी चीज़ें की हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब इस्लामाबाद बनना शुरू हुआ, चलता गया, इसके अंदर लाइफ आनी शुरू हुई, अंटिल 80s जो है वो इसके अंदर यहाँ पे लोग रहते नहीं थे, भाग जाते थे, इनको लाना मुश्किल था कि ना ही लोग यहाँ अपने जो है ना वो मुर्दे दफन करते थे, ना ही यहाँ की शादियाँ हो रही थी, तो मतलब इस डिफरेंट कल्चर था, पंजाबी है तो पंजाबी था, तो इसी तरह कराची वाला है तो वो वहाँ से उसका वो यहाँ दिल्ली लग रहा था बड़ी वो। फिर जब ये डायनामिज्म चेंज हुआ, इस्लामाबाद मजीद डेवलप हुआ है और अब जनरेशन जहाँ यहाँ की वो जो यहाँ पैदा हुए वो अब यहाँ पे बड़े हो गए और वो अब जाने को यहाँ से तैयार नहीं। यहाँ का एक सेप्टिक एनवायरनमेंट है जो कि एनेबलर है, इसकी प्लानिंग ही की वजह से ये इस्लामाबाद है। अगर रावलपिंडी भी तो शहर है, लाहौर भी तो शहर है, कराची भी तो शहर है, ये पहले से थे, वही इस्लामाबाद जो है ना वो इसको कहा जाता है कि जी ये इतना जो है ना वो ब्यूटीफुल है और यहाँ के लोग रहना पसंद करते हैं और इसको पसंद, दिस इज बिकॉज ऑफ प्लानिंग, ये इसका मास्टर प्लान बना और उसके मुताबिक इसको डेवलप किया गया। ये कैसे बना, डॉक्सीरस की कौन था वो क्या था, बहरहाल ये गवर्नमेंट का काम था, उन्होंने उसको लिया मुख्तलिफ जो है ना वो थे, फिर उसका पैटर्न दुनिया में बहुत सारे पैटर्न जो है ना वो प्लानिंग के लिए अडॉप्ट होते हैं, थ्योरीज हैं, इसको डायनापोलिस के ऊपर ग्रेट आइलैंड पैटर्न के ऊपर उन्होंने बेहतर समझा तो वो डेवलप कर दिया। अब ये शायद ग्रो कर रहा है, इसके साथ साथ जो चीज़ें हैं इसकी सारी वो ग्रो कर रही हैं, बाकी मिक्स लैंड यूज इसके अंदर वो मौजूद है। जैसा कि मुनीम खुर्शीद साहब ने पॉइंट आउट किया कि जी जो है वो बच्चे को भाई के वो बिगन हाउस में जाए और ट्रांसपोर्ट लेके हो जाए, शहर की अगर आप प्लानिंग देखें हर सेक्टर को आगे चार सब सेक्टर्स में जो नेबरहुड है उसमें वो डिवाइड किया गया और हर जो है नेबरहुड है वो सेल्फ सस्टेनेबल है, उसके अंदर उसका एजुकेशन है, प्राइमरी भी है उसके अंदर, उसके अंदर हेल्थ भी है उसकी, उसके अंदर मार्केट भी है, डेली यूज की चीज़ें भी हैं, उसको वहीं से उसको मिल रही हैं, उसका पार्क प्लेग्राउंड वो एवरीथिंग जो है ना वो वहीं से उसको मिल रही है। रेजिडेंट हैज नो नीड टू टेक एनी ट्रांसपोर्ट टू गो एट एनी प्लेस विद इन दैट सेक्टर। जो सेक्टर है वो 2x2 किलोमीटर का जो सेक्टर है वो पैदल ही 10-15 की वॉक पे हर चीज़ उसको 10-15 मिनट की वॉक पे एवरीथिंग इज अवेलेबल। हाँ अगर किसी दूसरे सेक्टर में उसने जाना है उसके लिए उसको ट्रांसपोर्ट लेनी पड़ेगी। दुनिया के सारे शहर हैं, एवरी सिटी जो कोई भी पैटर्न बना लें, आप रेडियल पैटर्न बना लें, कंसल्टेंट पैटर्न बना लें, जो भी है उसके लिए अगर दूसरी जगह पर उसको जाना है तो वो तो ट्रांसपोर्ट लेनी पड़ेगी। दूसरी बात जो है स्कूल की, स्कूल तो प्रोवाइड किए इस्लामाबाद ने, बड़ी प्रोविजन दी इतनी है क्योंकि विद इन 5 to 10 किलोमीटर नॉट मोर देन 10 मिनट्स नॉट मोर देन 10 मिनट्स वॉक जो है वो स्कूल अवेलेबल है हर रेजिडेंट को सेक्टर के एक कोने से दूसरे कोने तक। द क्वेश्चन इज क्वालिटी एजुकेशन, कि वो एजुकेशन क्वालिटी है वो कोई डीकन हाउस को पसंद करता है, कोई प्रॉब्लम को पसंद करता है, कोई सिटी स्कूल को पसंद करता है, तो इस किस्म की जो एजुकेशन या वो होती है उसके लिए तो पूरी दुनिया में यही होता है, ये पैरी अर्बन एरियाज में होती हैं वहाँ के लोग ट्रैवल भी करते हैं, स्कूल ट्रांसपोर्ट होती है वो, तो उसके अलग-अलग जो है ना वो प्रॉब्लम्स होते हैं। दूसरी बात जो है जो नदी साहब ने जो की है कि कंपोजिशन ऑफ कमीशन के बारे में, जो कमीशन पहले गवर्नमेंट ने बनाया बड़े उसमें कॉम्पिटेंट लोग थे उसके अंदर, उनका एक्सपीरियंस था सारा वो चला, उस कमीशन ने अपना काम किया, रिपोर्ट बनाई, कंसल्टेशन भी की, लेकिन लेटर ऑन फिर जो है वो कुछ किसी वजह से उसको गवर्नमेंट ने इसको रिकंस्टिट्यूट किया जिसमें कि विमेन जो हैं वो भी ले गए मुख्तलिफ वॉक ऑफ लाइफ जो है, इसमें टाउन प्लानर्स भी थे, इसमें आर्किटेक्ट भी थे, इसमें इंजीनियर्स भी थे, इसमें इकोनॉमिस्ट भी थे, इसमें लॉयर्स भी थे, एनवायरमेंटलिस्ट भी थे, तो मुख्तलिफ जो है ना वो वॉक ऑफ लाइफ के लोग, उन्होंने डिस्कशंस की, डेलीब्रेशंस की, लोगों से इंक्लूसिव बनाने के लिए ओपिनियंस लिए गए और एक रिपोर्ट एक जनरेट की। वो रिपोर्ट क्या है, वो एक जो इमीडिएट इस वक्त एग्जिस्टिंग मास्टर प्लान है उसकी जो प्रोविजंस हैं उसके अंदर, एग्जिस्टिंग जो प्रोविजंस हैं उसके अंदर जो कि मिसिंग लिंक्स हैं उसको उन्होंने इम्प्रूव करके सजेशन दी हैं, बट वेदर ये इन फ्यूचर
20 साल या 50 साल बाद इस्लामाबाद की शेप क्या होनी चाहिए, उसके लिए अगेन उन्होंने कहा कि वी नीड लॉट ऑफ स्टडीज, उसको बहुत सारी कंसल्टेशन जो है ना वो रिक्वायर्ड है, जो कि क्रिश्चियन अपने इस लिमिटेड टाइम के अंदर ये काम नहीं कर सकता था, तो थोड़ा सा टाइम दिया गया था जिसमें करके अपनी बॉडी जनरेट करनी, तो वो आगे उसके लिए प्रपोज की गई है कि नंबर ऑफ स्टडीज जो है वो रिक्वायर्ड होंगी उसके अंदर मुफ्त में जो है वो स्टडीज। अगर मैं आपको बताऊँ कि नेचुरल एसेट्स इन्वेंट्री एंड असेसमेंट है, अर्बन डिजाइन गाइडलाइंस हैं, फाइनेंशियल वैल्यू कैपिटल स्टडीज है, इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी है, कल्चरल एसेट्स है, डेमोग्राफिक स्टडीज है, डिमांड फोरकास्ट है जिसकी तरह आप बात कर रहे थे, एक्सेप्टेबिलिटी स्टडीज है, मॉडल फॉर डेवलपमेंट ऑफ स्पेक्टर सेटलमेंट्स एंड स्लम्स, सिस्मिक एंड माइक्रोजोनेशन, लॉट ऑफ स्टडीज दीज आर रिक्वायर्ड फॉर पब्लिक कंसल्टेशन भी रिक्वायर्ड है। उसके लिए एक कंसल्टेंट के लिए एक आरएफपी डॉक्यूमेंट बना दिया, तो अब गवर्नमेंट ने वो एक अप्रूवल दे दी है, तो जो इनिशियल इंटरवेंशन हैं जो इमीडिएट नेचर की हैं विद इन दी प्रीव्यू ऑफ एग्जिस्टिंग मास्टर प्लान, उनको तो वो अलाउ कर दिया है, बट फॉर फ्यूचर इसको सोचना है कि क्या ये हमें इस पैटर्न पे आगे जाना है, हमें शहर को मजीद करना है, कितनी जो है ना वो हमने हाईलाइट करना है, किस तरह की डेवलपमेंट हमें चाहिए, वो एक छोड़ दिया है उसके लिए कंसल्टेंट के लिए, वो कंसल्टेंट हायर किया जाएगा और वो फिर अपनी अपनी इंक्लूसिव जो है ना वो रिपोर्ट्स तैयार करके is my, so we definitely need a constant research on the demographics and like you said financial aspects of the city, but the problem is not with these cities, they're definitely important, you need to know how your what the patterns of your cities are. The question is, again I'll probably be reiterating the same thing, how are we going about solving these problems? But tell us how. Why is participation one of the aspects? It should be how the city planning starts. For instance, I'll again give you an example of New York. Unfortunately, it's an example of the West, but that's where most of my experience also comes from. And it's also case-based, which is what I'm trying to explain here. There is this there's this historic building in New York that's called Grand Central. It's a landmark building, so it's extremely preserved. So the owner of the land cannot develop. On the other hand, all the buildings around the central, the Grand Central, are 60 stories. So the developer goes to the court and sues the city government and says that this is a taking because I cannot earn the way all the other developers around me can earn because main to apni jo building hai usko do story se upar leke ja nahi sakta, na main is pe flats de sakta hu, na main isse paisa bana sakta hu. So on case basis, what the government does is, and I'm giving this problem example because I was a part of the rezoning initiative. The cities goes into deliberation with this one developer, and then they realize, yes, he's making sense, and he needs to have the right to make some money out of his property because it's smack in the middle of the city. So what they do is, कि since आपने दो story है आपके पास और बाकी के जो 58 stories हैं वो आप नहीं develop कर सकते, the city government carves out a provision in the zoning and says that okay, you are allowed to sell the air above your property to these particular respective plots around you. And what they've done is that they've developed a new historic district jiski boundaries mark hui hain, jiske under the Grand Central owner can actually sell the air above its property to certain developers. And so cities are being very dynamic. They're solving problems on the basis of each case. And the point is that the departments have been given that kind of power. That's problem solving. That's different from master planning, is it not? It is, and that's what we're trying to say. Our cities have new problems every day. The problems you couldn't even kind of aapki forecast studies mein wo nahi aa sakti because cities are changing. The way we are different from our previous generation is massive. जिसको मैं हमेशा फोकस करना चाहती हूँ, दैट्स पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप. हम हमेशा प्राइवेट सेक्टर को एज अ थ्रेट देखते हैं इन द सिटी प्लानिंग. सो वन ऑफ द अदर थिंग्स दैट द सिटीज आर डूइंग
no city in the world, every city in the world has revenue problems. New York ka MTA bhi jo hai, wo khasare mein hai. What they do is, they give incentives to the private sector and request them ki in return, aap hamari public space reactivation karein, aap hamare metro stations ko sustain karein and actually maintain and manage it. So the point is that these things probably did not, 20 years from now, I cannot expect how the private, how the market will be. So you need to be very dynamic in problem solving. Sir, my understanding about the master plan is master plan ka jo theoretical context hai that defines the master plan as a supra policy document that has nothing to do with the street level, your urban design, your livability. Wo ek sirf aapko direction, we need to understand the difference between the vision, policy, program and projects. Basically, there is a plethora of urban planning intervention. We need to understand what urban planning intervention we need to choose for Islamabad right now. I mean, the time for master plan has gone. The city structure is intact. Zahir hai hum sadkon ko redo nahi kar sakte kyunki urban planning is sabse costliest intervention hai. And it remains on the face of earth for at least 50 years. Any wrong decision taken, I mean, would cost us for nation and our children to come. So I mean to say there are different, I mean, hierarchy of urban planning intervention. Master planning ek jo jis andaaz se jis style se hamare yahan practice hoti hai, master plans are made in bureaucratic silos. Usme inclusiveness nahi hai aur Islamabad ke liye master plan is not the right choice. Aur master plan is useless when you don't have a city vision. कि आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि आपके सिटीज़ की एस्पिरेशन क्या है, उनके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट प्लान क्या है, वो क्या सोचते हैं. जाहिर है अगर जिस तरह जफर साहब कह रहे हैं कि कंसल्टेंट्स, तो मैंने बहुत सारे फॉरेन कंसल्टेंट्स के साथ काम किए हैं वो साउथ में, तो वो मुझे वहाँ की कनाल नेटवर्क दे के कह रहे थे कि यू हैव प्लेंटी ऑफ वाटर, वट इज़ दी प्रॉब्लम, तुम्हारे साथ इशू क्या है, पानी यहाँ से लो, उसे ट्रीट करके शहरों में दे दो. तो उन्हें तो हमारे जो बेसिक सोशल और कल्चरल एस्पेक्ट्स का भी बताया, उनको हमारे सिटीज़ की डायनामिक का नहीं पता होता. सो इस्लामाबाद नीड्स अर्बन डिज़ाइन गाइडलाइंस, इस्लामाबाद नीड्स आई मीन स्ट्रीट वेंडिंग पॉलिसी. सो इस किस्म की स्मार्ट क्रिस्प इंटरवेंशन चाहिए कि रादर वी वेस्ट अनदर कपल ऑफ ईयर्स इन मेकिंग मास्टर प्लान रिवीजन और उसके बाद पता चले वी हैव अगेन गॉड फॉरबिड टेकन अनदर रॉन्ग डिसीजन. थैंक यू जी. जी रवि साहब, आप डॉक्टर यादव के बारे में तो कहना चाह रहे थे, बट मोर इम्पोर्टेंटली प्लीज मुझे बता दें, तो मास्टर ने बताया कि मायरा ने जो मुझे कहा, मुझे तो प्रोजेक्ट और प्रॉब्लम सॉल्विंग चाहिए. बस वेरी जफर साहब माशाल्लाह, मास्टर प्लान आपने भी कहा कि थोड़ा सा शुड बी हैव मास्टर प्लान या शुड बी हैव जस्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग. आई थिंक न्यूयॉर्क इज मोर प्रॉब्लम सॉल्विंग देन मास्टर प्लान. आई थिंक एक मैच्योर सिटी जो हो जाए or should come in master plan. And when new things come in, what do? Or do you stick to Doxy Artist forever? एक तो ये जो डॉक्टर साहब ने बताया था डॉक्सी एडेस का, सो दिस इज अ बुक, अगर आप इफ यू वांट टू नो मोर अबाउट डॉक्सी एडेस, तो दिस इज अवेलेबल आई थिंक एट साइड बुक्स. तो वो दे आर स्ट्रगलिंग फॉर बिजनेस, तो आप जाएँ ये बुक भी खरीदें और आई थिंक दैट विल हेल्प द बिजनेस इन इस्लामाबाद. So this is a nice book. It will tell you everything about Doxiadis. Who was Doxiadis? ये कैसे आया? He first came to Pakistan. जो है वो first 5 year जो plan है, उसमें he came जब ये Harvard Advisory Group का member था. He was only non-American who was member of Harvard Advisory Group. वो पाइल का बड़ा चूरी दामन का साथ रहा है Harvard Advisory Group से. So इसलिए I think sitting in Pyle, it's important to understand Doxiadis philosophy. तो एक तो आप वो सीख लीजिएगा इससे कि उसकी फिलोसफी क्या है. सेकंड एक्सेप्ट आई हैव ऑलरेडी सेड कि वी नीड प्लानिंग. इट्स एक्चुअली अबाउट द प्रोसेस ऑफ प्लानिंग एंड इट्स आल्सो अबाउट द कंपोनेंट्स ऑफ प्लानिंग. तो जो हम बात कर रहे हैं, दिस इज देयर आर टू डिफरेंट थिंग्स. जो हम कह रहे हैं, जो हमने प्रैक्टिस अडॉप्ट की हुई है मास्टर प्लान्स की पाकिस्तान में, दैट इज टोटली फ्लॉड. तो हम उसको मास्टर प्लानिंग जो टर्म ना कहें, वट एवर वी कॉल, हम कहते हैं शेपिंग द फ्यूचर ऑफ इस्लामाबाद. या हम एक टर्म रखते हैं इस्लामाबाद का मुस्तकबिल, लेट्स कॉल इट इस्लामाबाद का मुस्तकबिल क्या है. सो व्हाटएवर यू नेम कॉल इट, इफ समथिंग वी हैव यू नो सम एक्सपीरियंसेस विद प्लानिंग,
और वो प्लानिंग कमीशन हो या जहां से भी हो, वी डोंट हैव गुड एक्सपीरियंसेस विद द प्लानिंग प्रोसेस इन दिस कंट्री. सो इफ वी डोंट वांट टू कॉल इट प्लानिंग, लेट्स कॉल इट शेपिंग द फ्यूचर ऑफ इस्लामाबाद. तो हम वो फ्यूचर शेप करना चाह रहे हैं. अब आइडिया ये है कि वो कौन करे, कैसे करे, क्या होना चाहिए उस फ्यूचर में, हु शुड हैव अ राइट. तो जो अभी प्रैक्टिस हो रही है वो ये है कि डॉक्सियाडेस, व्हाटएवर डॉक्सियाडेस प्लान इन 1960s, उस वक्त कोई लीडर नहीं था. तो जैसे जफर साहब ने कहा कि ऑब्वियसली इट वाज अ ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट, उसमें जो डिजाइन किया वो हो गया. नाउ द सिचुएशन इज डिफरेंट. सो डू वी वांट टू स्टिक टू डॉक्सियाडेस प्लान और डू वी वांट टू मूव ऑन. सो द राइट क्वेश्चन इज दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि जो आज हम क्या चाहते हैं, और वो आज चाहने वाले के ऊपर जो है वो पाबंदियां लगा दी जाती हैं. वो कहा जाता है नहीं, डॉक्सियाडेस थॉट दैट इट शुड बी अ डायनापोलिस, इट शुड बी अ लीनियर सिटी, देयर शुड बी सेपरेशन ऑफ कमर्शियल एंड रेजिडेंशियल एरिया, सिटीज आर फॉर कनेक्टिविटी. तो शहरों में सबसे ज्यादा जो है दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं. वन इज कनेक्टिविटी, वी कनेक्ट पीपल, वी कनेक्ट गुड्स एंड सर्विसेज, वी कनेक्ट डिफरेंट सर्विसेज. द सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट इज शेयरिंग, वी शेयर. जब हम शेयरिंग नहीं करते तो सिटी इनएफिशिएंट बन जाता है. हमारा ब्लू एरिया जो है वो शाम 6 बजे के बाद जो है वो बिल्कुल दैट प्राइम लैंड जो है वो बिल्कुल एम्प्टी हो जाती है, डार्क हो जाता है. तो वी आर नॉट शेयरिंग, व्हाट कैन वी डू इन द इवनिंग देयर. आप वीकेंड पे जाएं जिना एवेन्यू, वो ब्लू एरिया के ऊपर जो है वो कोई ट्रांसपोर्ट नहीं होती, कोई लोग रश नहीं होते. व्हाट कैन वी डू ऑन द वीकेंड्स टू शेयर द सेम इंफ्रास्ट्रक्चर. सो अभी हमने क्या किया, हमने मेट्रो चलाई दरमियान में. तो जब तो किसी अमीर ने कोई वायलेशन करनी होती है उसको अलाउड होती है. जब अथॉरिटेटिव कोई बंदा हो जिसकी इन्फ्लुएंस हो वो मास्टर प्लान की सारी वायलेशन कर देता है. जब कोई गरीब आदमी करे तो उसको कहते हैं दिस इज नॉट अलाउड. ये जो मेट्रो का जंगला लगा है, ये जंगला वाज इट पार्ट ऑफ द मास्टर प्लान? नो, इट वाज नॉट पार्ट, बट इट हैपेंड. ठीक है, अब क्या है, अब ये खोखे वाले थे जिनको लाइसेंस दिया सीडीए ने एट सम पॉइंट ऑफ टाइम, उनको रिमूव कर दिया कि दिस वाज नॉट पार्ट ऑफ द मास्टर प्लान. एंड जज साहब कहते हैं कि आई लीव 1960. Then remove these jungles, remove Manal, remove Delhi accounts, remove DHAs, remove Banigala, everything. So we will go back. No, they will start it from someone poor person. And they will say that we are enforcing the master plan. So this is something I think we need to understand. And I want to share two things with you. Okay, on the left side is David Harvey, on the right side of conservative side is Edward Glaser. So students who are particularly known for the cities' ke thoughts. Ke. तो अभी मैं डेविड हार्वी की सिर्फ दो स्टेटमेंट्स पढ़ रहा हूं आपको. सो दैट इज माय बेसिक कंटेंशन विद डॉक्सियाडेस. डॉक्सियाडेस नेवर प्लान्ड टू लिव, टू रेज हिज किड्स, टू वर्क इन इस्लामाबाद. ठीक है, उससे आना था, उसने बना के चला जाना था. नो, वी आर प्लानिंग टू लिव हियर, इफ वी आर प्लानिंग सो देन वी नीड टू थिंक. तो वो डॉक्सियाडेस की कोट है उसकी, सॉरी डेविड हार्वी की, द फ्रीडम टू मेक एंड रीमेक आवर सिटीज and ourselves is one of the most precious yet most neglected of our human rights. So this is our right that we are denied through this master planning exercise. Or last time usi apne article mein wo conclude karta hai, we must imagine a more inclusive, even if continuously fractured city, based not only upon a different ordering of rights but upon different political economic practices. If our urban world has been imagined and made, then it can be reimagined and remade. So now we need to reimagine Islamabad. कि हमने जो डॉक्सियाडेस में बनाया, कि हम उसको reimagine कैसे करें? And that is the inalienable right to the city is worth fighting for. City air makes one free. It used to be said the air is a bit polluted now, but it can always be cleaned up. So we need to clean the atmosphere. We need to clean the structures. जो environment damage कर रहे हैं. और जो कम्यूटिंग प्रैक्टिसेस हमारी खराब हुई हुई हैं, तो आई थिंक दैट्स अ रीइमेजिनेशन कि हाउ कैन वी गेट आउट ऑफ डॉक्सियाडेस प्लान. इमरान साहब, ये नवीन साहब सिटिंग ऑन द फेंस कुछ हद तक ये कहते हैं कि प्लानिंग जरूरत है, फिर ये एकदम हार्मी फोर्स के तरीके से प्लानिंग पॉसिबल नहीं है. जो मुझे हैरानी हो रही है, व्हाट आई रियली वांटेड टू टॉक इज कि ऑल ऑफ दीस पीपल these have these kinds outside the plan. वो आपके साथ बट मायरा एंड नवीन वर्ल्ड प्लानिंग. But at the same time, they say it's impossible. So what are we to do? Are we supposed to follow an impossible task, or just simply get up and say, "Nahi"? After all, Naveen Sahib has said that Dorchester was not planned, the old city. London old city was not planned. Many old cities, New York was not planned. So why can we not live without planning? But I mean, uske baad Zafar Sahab par jawab denge, then we will take your answers. So just to answer that, whether we can live with outplanning. So I think that most part of the Karachi will tell us that, you know, that
the city because of this garbage and littering issues that have been on surface for past year. So it tells that if you don't do the planning, what happens in the cities. So, you know, taking the planning discussion slightly forward, that whatever the plan you make, that, you know, the plan still remains on the piece of paper. Another two tools that we need to move forward in, this Maria and the other panelists have, you know, given a bit of that. That is, after planning, you need to develop according to that plan. And then once you have planned to develop, then you need to govern the city also. Basically, I think that another issue of with the Islamabad is that whatever the plan, whether we like it or didn't like, of Dr. Ellis, but we couldn't develop according to that, okay? And for example, just a brief and quick thing, a lot of Kachi Abadi said something about that, and then Bani Bala, that, you know, he basically said that nothing should be built around the Rabban Lake, you need to keep that as per nature, but we allowed, then again, our August Supreme Court have given the stays, and then this area has been developed. So again, that was not a part of planning. And another thing is that once you have developed, then what the similar bit of problems being a citizen we are facing, that is again a governance challenge. And that somehow that embeds from the planning issue also, and then the way the city is being governed. Basically, that way if you want to capture the citizen participation, you need to have certain instruments, for example, local government system. And again, this is again a bit of issue with Islamabad that unfortunately, that why we are going again to the cabinet for the approval, because we couldn't have the robust and strong local government system also. And right now we are also working for developing Islamabad local government system at issues with the 1979 or 2001 or 2009 or 2015. And still 2020 is that Islamabad is being governed by different power structures, maybe that one is CDA, other the mayor office and district administration, and there's a lot of other things. So they also continue to infiltrate with each other, and then they, you know, the Supreme Court, the courts, and the other stakeholders. So basically, these are different networks when they interact or don't interact with each other. This is how the direction of the current Islamabad development is leading towards. For example, if a court or certain institutions, or maybe bureaucracy, or certain elites will decide that we want to make the city, particularly for east and west side, we want to develop in that way, so cities start moving towards that. So if you want a citizen participation, yes, in the 1960s, Zafar Saab is right that there was no citizens, so there was no way of having a participation. But now in 2020-2019, we have cities, you know, cities around 2 million or more. So we need to have some kind of the instruments like local government system, or like these kind of forums that we can generate a debate and discuss and decide at what time in the future we want to have this time. Zafar Saab, हर एक अपना अपना एक व्यू पॉइंट है, प्लानिंग होनी चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए तो किस तरह की होनी चाहिए। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, मेरे दोस्त ने मकान बेचा अपना, वो क्यों बेचा, वो कहता है कि ये मार्केट है, मार्केट के बिल्कुल सामने ये मेरा घर है, मेरी प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है, शोर यहाँ भी बहुत ज़्यादा होता है, मैं यहाँ मुझे स्कूल नहीं यहाँ पर, तो आई वॉन्ट टू सम पीसफुल प्लेस। दूसरा जो जिसने ख़रीदा वो भी मेरा जानने वाला था, मैंने उसे कहा कि तुमने ये मकान क्यों ख़रीदा, इसमें तो ये हैं, कहता है जी ये देखो ये मार्केट के बिल्कुल नज़दीक है, मैं सामने से हर चीज़ ले सकता हूँ, यहाँ पर रौनक इलाका है, कमर्शियल वैल्यू है, तो मुझे तो ये बड़ा अट्रैक्ट किया। तो सर बात ये है कि प्लानिंग ये मैथमेटिक्स नहीं है जो 2+2=4 या 2/2=4 जो है ना वो होना है, तो ये एक मुख्तलिफ लोगों की हर एक अपनी अपनी ओपिनियंस होती हैं। जैसे शुरू में ठीक है ये यहाँ पर कुछ नहीं था, जो गवर्नमेंट ने सोचा बना दिया, ठीक है, अब यहाँ पे 20 लाख लोग रहते हैं, ठीक है, शहर है, लाइफ है इसके अंदर, जैसे कि नवीद साहब ने पॉइंट आउट किया कि ब्लू एरिया है, यहाँ पे रात को लाइफ नहीं होती, ट्रांसपोर्टेशन के प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे, बहुत इस किस्म की चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो CDA ने प्लान कर रखी हैं, लाइन में हैं सारी की चीज़ें, यहाँ का मास्टर जो है ना मास्टर प्लानिंग सिस्टम वो किस तरह का होना है, कैसे कैसे कहाँ कहाँ से चलने हैं, कहाँ से चलेंगे,
और फिर आगे फर्दर जो है जैसे मैंने आपको पहले बताया कि सेक्टर जो होता है वो एक नेबरहुड एक होता है, उसकी मास्टर प्लान ये तो बता देता है कि ये है इतना साइज है, इसका इस किस्म का यूज़ होगा, आगे फर्दर उसकी डिटेल प्लानिंग जो है वो किस तरह की होनी है वो 1960s में और तरह की रिक्वायरमेंट थी। अब हम अर्बन रिजर्वेशन वो कर रहे हैं, हम वी आर प्रपोजिंग कि इसको मल्टी स्टोरी में जाना चाहिए, हाई राइज चाहें, ओपन स्पेसेस यहाँ पे ज़्यादा हों, लोग जो हैं वो सिटी सेंटर के करीब रहें, इस किस्म की एक्टिविटीज़ हैं, मिक्स लैंड यूज भी इसके अंदर आए, ये चीज़ें हैं हम अब सोच रहे हैं इसको मज़ीद वो लाया जाए। ठीक है, प्लानिंग की ज़रूरत है या नहीं है, अब एक मूव एक चला था उस वक्त कि ये कराची है, कराची शहर का वो नहीं वो कर सकता, कैपिटल सिटी नहीं बन सकता, तो अलग ज़रूरत है, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुआ, पूरी दुनिया में ये एक एफर्ट हुई है। ठीक है, कहाँ कहाँ पे हुआ, ब्राज़ील में ब्राज़ीलिया बना, पहले शहर भी वहाँ पे मौजूद थे, बड़े बड़े शहर हैं, मेगा सिटीज हैं वहाँ पे, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के अंदर उन्होंने कैनबरा बनाया, पुतरा जाया मलेशिया के कुआलालंपुर के होते हुए उन्होंने पुतरा जाया बनाया, रिसेंटली अभी जो है जो वो बना है सियोल का जो है वो एग्जिस्टिंग होते हुए उन्होंने सिजांग बना दिया। क्यों, कैपिटल सीट एक रिक्वायर्ड है कि जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन जो है वो पूरी तरह से वो नहीं हो पाते, इसलिए क्या हम वाकई अब इस्लामाबाद को अगेन कराची बनाना चाहते हैं, जैसे कि इमरान साहब ने पॉइंट आउट किया कि यह वहाँ से कचरा नहीं उठाया जा रहा, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं हो रही, फ़र्क क्या है प्लानिंग एंड नॉन प्लानिंग। तो अब हम जो है ना वो इसको ज़ाहिर हम बेहतर ही की तरफ लेके जाएंगे, लोगों को इंक्लूसिव जो है ना वो शहर क्या होगा, शहर रेजिलिएंट होगा, सस्टेनेबल होगा, इंक्लूसिव होगा, जिसमें सब लोग जो है वो पार्टिसिपेशन होगी, उनकी ओपिनियन शामिल की जाएगी, फिर इसको आगे जो है ना वो शेकअप किया जाए। Sir, I would request you to give some idea on Washington planning. Washington is also a capital seat. So, वहाँ पे वो किस तरह वो capital का वो character character जो है वो किस तरह maintain कर रहे हैं और livability भी वहाँ तो बड़ी flexible guidelines हैं. There is no real master plan, but वहाँ भी बहुत regulation आ गई thanks to urban planners. और वो ग्लेज़र की इन्होंने बात की कि काफ़ी देर तक के वन रीजंस प्राइस द हाईएस्ट बिकॉज ऑफ अर्बन प्लानिंग बिकॉज प्लानिंग इज वेरी रिस्ट्रिक्टिव बट सर लेट्स मूव ऑन टू द फ्लोर जी नाउ इज द टाइम टू टॉक प्लीज टेक इट प्लीज जैक इन द बॉक्स प्लीज कम इन एंड जो भी माइक या देने माइक है यहाँ कोई हेलो माइक दे इनको दें इस्लामाबाद में और कराची में ज़्यादा फर्क नहीं है, ना कराची में साफ पीने का पानी है ना इस्लामाबाद में, हम लोग प्लास्टिक की बॉटल्स में नाम नहीं लेता, पता है खाना से मिलती है वो लोग देते हैं। और पहली चीज जो है जी एक्विटी का मसला है, सोशल जस्टिस का मसला है, दैट मीन्स कि क्या इमरान खालिद का बेटा या बेटी उसी स्कूल में जा रहा है या जो किसी वेंडर का बेटा है या बेटी है, क्या उनको भी वही मौके मुहैया है एक शहर के अंदर, ये रिलीजियस उससे ले रहे हैं या पाकिस्तान के उससे ले रहे हैं, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन से ले रहे हैं, दैट इज व्हाट वी टॉकिंग अबाउट। और अगर वो आपको मीट नहीं कर रहे तो वो प्लानिंग फिर आपकी हमारे लिए फायदा, हम लोग एयर कंडीशन रूम में बैठ के यहाँ पे ये बातें कर रहे हैं, ये जो जिन लोगों के बारे में जिनकी ज़्यादा अहमियत रखती है या जिनके साथ हमें करनी चाहिए उनके पास टाइम नहीं कोई ये कर सके क्योंकि उनकी रोजी रोटी का मामला है। सर मैं ये बड़े पोलाइटली बता रहा हूँ, द इशू इज कि हमारे यहाँ डिसीजन आर मेड इन प्लेसेस लाइक दिस, और वो बात आपने बिल्कुल सही की थी उसमें खातून शामिल नहीं थी, जो पार्टिसिपेटोरी डेमोक्रेसी है या पार्टिसिपेशन होनी चाहिए वो मिसिंग है, बिकॉज हम लोग कहते हैं कि हमने कुछ किया हुआ तो हम लोग उस पर लिख देते हैं और वो आगे इस बात की इस पे बहुत लंबी बात हो सकती है, बट दैट इज व्हाट नीड्स टू बी चेंज्ड टू रियली अंडरस्टैंड कि हम ये किसके लिए कर रहे हैं, हु हु आर वी डूइंग दिस फॉर। श्योर लेडी दैट वो अपन उनको दें। अस्सलाम वालेकुम जी, माय नेम इज फॉरनर इरफान एंड आई एम एन अर्बन प्लानर बाय प्रोफेशन। फॉर द पैनल आई वुड लाइक टू से दैट आई एम प्रो प्लानिंग एंड आई एम प्रो इंक्लूसिविटी, आई एग्री टू बोथ ऑफ यू एंड आई थिंक दीस कैन गो टुगेदर। ओके फर्स्ट second I have a question to the panel first, you answer me if it is appropriate and then I will continue.
what is the economic base of Islam? Economic mix of Islamabad. Economic base. Batayi. Myra, go ahead first. I think I'll pass this question to the urban economist in the room because it's more relevant to us. Good. Maybe you want to answer it? ये जो क्वेश्चन आपने पूछा ना, ये मैंने चेयरमैन सीडीए से पूछा था। क्या जवाब दिया उन्होंने? उन्होंने कहा कि इसका किसी को कोई पता नहीं। देन आई आस्क्ड द वाइस चेयरमैन एनडीए, मैंने कहा हु इज रिस्पांसिबल। जब मैं प्लानिंग की बात कर रहा था, है दिस सेट ऑफ क्वेश्चंस, जब मैं कह रहा था कि असल में हम मास्टर प्लान में ड्राइंग्स बनाने में ज्यादा टाइम लगा देते हैं, जो रियल क्वेश्चंस है वो पोज ही नहीं होते हैं। सो व्हाट काइंड ऑफ बिजनेसेस वर ऑपरेटिंग 30 इयर्स अगो एंड व्हाट काइंड ऑफ बिजनेसेस आर ऑपरेटिंग टुडे इन इस्लामाबाद, वो मिक्स किसको पता है? नो वन नोज इन इस्लामाबाद। इस्लामाबाद से पूछे, मेयर के इस्लामाबाद से पूछे, शहर जो है वो क्या इंडस्ट्रियल सिटी होते हैं या जो है ना वो एग्रीकल्चरल बेस्ड होते हैं? मैंने आपको पहले बताया कि ये इस्लामाबाद जो है ये एडमिनिस्ट्रेटिव सिटी है, दिस इज द एडमिनिस्ट्रेटिव सिटी। इसको हमने बिजनेस हब या वो इंडस्ट्रियल सिटी नहीं बनाना, ना हम बना सकते हैं। हाँ, इसकी लोगों के लिए जो है ना वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए वो प्रोविजन हमने देनी है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हेडक्वार्टर्स होते हैं, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो हैं उनके कॉर्पोरेट कल्चर जो है ना वो यहाँ पे होता है। तो उस किस्म की एक्टिविटीज जो है ना, जो जैसे दूसरी इंडस्ट्रियल सिटीज हैं, जैसे हमारा फैसलाबाद है वो एक इंडस्ट्रियल सिटी है, तो हम इस किस्म की सिटीज जो है ना वो इस्लामाबाद को नहीं कह सकते। ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिटी है जिसकी मेजॉरिटी जो है ना वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। जो मुझे मेरी एक है उसको चलाने के लिए रिटेल इज द थिंग जिसके लिए आप इंक्लूसिविटी ला सकते हैं। द सेट इज देयर, आई वुड से द मास्टर प्लान इज देयर, द ज़ोन्स आर देयर, यस वी कैन डिवाइड देम, यस वी कैन गो फॉर इंक्लूसिविटी फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स, यस वी कैन गो, वी डोंट हैव टू रिविजिट द होल 1960s थिंग, व्हाट इज डन वी कैन टॉक अबाउट इट फॉर लाइक आवर्स, व्हाट्स गुड इन इट, व्हाट्स बैड इन इट, यस we can talk about. Time to move on. Yes, time to move on. Let the stage be, let the plan be where it is. Go for inclusivity within the 2x2 kilometer. We can do it. Thik, done. Thank you, Madhya. Assalamu alaikum, jaise unhone kaha ki main Islamabad mein rehti hui hai, to main bhi hamesha idhar hi thi. Coming to your point, I think Islamabad was very inclusive in this part. I'm telling you from my experience, क्योंकि हर चीज़ वॉकिंग डिस्टेंस दो ही सेक्टर थे, जी सेक्टर एस सेक्टर, तो इवन विद इन सेक्टर यू कैन एक्चुअली वॉक फिजिकली। आई थिंक एज इट हैज़ ग्रोन, इट हैज़ बिकम नॉन इंक्लूसिव एंड इट्स ऑल फॉर पाकिस्तान ऑल्सो, क्योंकि हमारा पहले ये था कि हम सिर्फ पब्लिक सेक्टर के लोग थे, यूनिफॉर्म था, सारे जाते थे प्राइवेट में, पब्लिक स्कूलिंग में, उसके बाद हमने प्राइवेट। और आपने कैनबरा की बात की, तो कैनबरा आई थिंक इस्लामाबाद के मास्टर प्लान ही पे बना है टू माई नॉलेज, ऑस्ट्रेलिया वाला, तो उसमें ये है कि उन्होंने फिर रेगुलेशन को मेंटेन किया, वहाँ पे अभी भी पब्लिक सर्वेंट है, वहाँ प्राइवेट सेक्टर को एंटर नहीं किया गया। ठीक है, तो क्वेश्चन ये कि भोपाल जैसे हुए उसके हम लोग हम चीज़ों को जो है नहीं कर सकते। हाँ जी, कौन है महान जी बताइए, पहले कोई बाहर से भी ले लें ना, कौन बाहर से बोल रहे हैं जी? जी सर, मेरा नाम कुतुब है। ये पिछले साल जब मास्टर प्लान के लिए फेडरल कमीशन बनाया, उसका मेंबर
مجھے بھی بنایا گیا پھر 6 مہینے بعد فارغ کیا بغیر وجہ گورنمنٹ چینج ہو گئی نہیں نہیں گورنمنٹ ہی چینج گورنمنٹ جس نے بنایا اسی نے چینج بغیر کسی پلانر نے چینج کر دیا پلانر میں اس پہ تفصیل میں نہیں جاتا کیوں چینج کیا آج کی ڈبیٹ میرے لیے بہت اچھی رہی ہے اور میں بھی ان کلیئر کہ پلاننگ ضروری ہے کس حد تک ہونی چاہیے کس حد تک نہیں ہونا چاہیے مسئلے بہت بڑے اور وہ بڑے مسئلے جو ہیں وہ کسی سوچ کے بغیر نہیں حل ہو سکتے ایک بڑا مسئلہ ہے اسلام آباد افغان کیا ہمیں انڈس سے اسلام آباد کے لیے پانی درکار ہے نہیں درکار ہے یہ ایک بڑا فیصلہ ہے اس کے لیے منصوبہ بندی کرنی ضروری ہے اسی طرح کے اور تین چار بڑے بڑے فیصلے ہیں آپ پتہ نہیں اس پلاننگ کو کیا کہیں گے وہ اگلے 10-20 سال کے لیے ہوگی جی حالات روز بدلتے دنیا میں بدلتے حالات کے باوجود منصوبہ بندی کی ایک طرف ایکسٹریم میتھمیٹیکل ماڈلنگ سنگاپور ایک جب نئی چیز انسرٹ کرتا ہے اپنے فزیکل پلان میں تو پورے شہر کا ایک میتھمیٹیکل ماڈل بنتا ہے سٹی زینت اس میں اور موسٹ جو ہے وہ زیادہ باٹم زیادہ پارٹیسپیٹ کے حوالے سے کرتی ہیں مگر یہ جو ویژن ہے 20 سال کی 40 سال کی یہ بھی میرے لیے بہت ضروری ہے جتنی بھی ناکافی ہو ریویژن کی ضرورت ہے میرا سوری فار بی اولڈ اینڈ ڈیڈ اس کا کوئی حل نہیں جی بالکل اس کے بعد آپ اور کوئی اینی لیڈیز ول گیٹ پرائیورٹی بتائیے میں نیوکلیئر انجینئر بائی پروفیشن اینڈ پریزنٹلی ورک فار دی نیشنل ڈیفنس سو آئی ہیو میبی اے سلائٹلی ڈیفرنٹ فرسٹلی آئی بین ہیئر فار اباؤٹ 48 ایئرز ان اسلام آباد اینڈ تھرو آؤٹ دس پیریڈ آئی ہیو سین اسلام آباد ٹرانسفارم فرام اے ویری ویل آرگنائز سٹی ان ٹو سم تھنگ دیٹ از اپروچنگ فوارا چوک ان آور سٹی ون آف دا ریزنز از دیٹ آر پاپولیشن ہیز ایکسپلوڈیڈ اینڈ ہو ایور از ریسپانسبل فار دس سم بڈی ہیز ٹو لک ایٹ دس The other thing that I have noticed all these years is that the water situation has deteriorated very, very rapidly. As Doxiadis had planned, it was supposed to be a city for 0.5 million people. And now we are talking of 2 million people. And perhaps we'll be going to 3, 4 million people. Will we have the infrastructure for this? Will we have the water for this? There were no tube well borings when I came here. Water used to overflow federal government employees' housings, water tanks upstairs, just because they didn't have a functional float well. And now the situation has deteriorated so much that in many sectors, even the upscale F6, F7 sectors, and other sectors in Islamabad. Boring started with 75 feet, 100 feet, 200 feet, and now even at 400 feet in some places there is no water. So should the government be and CDA be thinking about it? Should the concerned citizens be thinking about it? One last point. Doxiadis planned it very well. We may have criticized them. G6, that is where I lived for about 10 years,
in F6 where I lived for about 15 years. This sex was very inclusive. There were houses of two kanas and there were small houses of three marlas or so. And everybody lived peacefully with each other. Later on, when more money started coming in, more moneyed people started coming, they did not like inclusive. And so they wanted one canal houses, two canal houses, and F8, F10, F11, and so on. And they did not. CDA failed in there to provide housing for the poor. Now we like to have maids, we like to have servants, but we don't like them living close by. We don't like the inclusivity part. So I think that is a responsibility of CDA. Whenever they are planning a new sector, they must have some place which is maybe just two marlas or three marlas where all the technicians, where all the poor can live. Talking about it in such a way is fine. Thank you. हाँ जी कोई और दे दीजिए उन्हें पीछे जी कोई लड़की नहीं बोलेगी यार कमाल है मेल डोमिनेटेड हाँ जी वो पीछे लड़की है उनको वो देगी जस्ट फॉर शो फ्रेंड्स मुझे कोई बताएगा कि कौन कौन लोग यहाँ से रावल में नीचे सर इस्लामाबाद मास्टर प्लान हम बात कर रहे हैं बार बार ये और आप रेल लाइंस जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बीच में मर्ज हो गए आप ये पॉपुलेशन शिफ्ट करके यहाँ से वहाँ से स्पेशली ट्रांसपोर्टेशन प्लानिंग में ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में तो आप कैसे एक्सक्लूड कर सकते हैं रावलपिंडी को इस मास्टर प्लान से सर एक ये क्वेश्चन है और दूसरा मैम आपसे मैम आया ये है कि हम लोग बात करते हैं कि आप लोगों ने पब्लिक ओपिनियन लेकर आनी है अपने लोगों की पॉइंट ऑफ व्यू लेना है हम लोग पब्लिक इकोनॉमिक्स सॉरी स्टूडेंट के तौर पर मैं एक थ्योरी पढ़ ली है मैथ एंड ग्रीक थ्योरी उसमें अकॉर्डिंगली जब हम एलीट्स प्लानिंग कर रही है तो हमारी जो मैसेज है उनकी ओपिनियन कैसे ट्रांसलेट करेगी और इसके लिए आप कौन सी रिसर्च प्रपोज करना चाहते हैं जो एक्यूरेटली उनकी थॉट्स उनकी आइडियाज पेनिट्रेट कर सकें वो कंसल्टेंट कर लेना और कोई जी वहाँ से वो साहब कह रहे थे कुछ तो ये सर मैं ये पानी का जो इशू था इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा सर के जो पहला मास्टर प्लान था उसके अंदर ये पानी के जो भी इंतजाम थे अब तक जो इश्यूज आ गए हैं उसकी बात नहीं करते जो इश्यूज आ गए हैं पानी नहीं मिल रहा तो नेक्स्ट जो है प्लान आप क्या सोच रहे हैं पानी के बारे में कैसे अवेलेबल करेंगे और दूसरा ये कि डेटा मौजूद नहीं सिटी के पास मैनेजमेंट पास अगर बात की जाए तो कोई भी ऐसी अकाउंटेबिलिटी चार्ज भी कर रहे हैं पानी को तो वो प्लॉट साइज के साथ क्योंकि प्लॉट साइज मेरे ख्याल में सर बिल्कुल ठीक नहीं है क्योंकि कोई छोटा घर है तो उसमें ज्यादा बंदे हैं उन सारे गाड़ियां भी हो सकती है बड़ा घर है तो उसमें थोड़े बंदे भी हो सकते हैं तो ये पॉइंट दूसरा सर की कैसे अगर फर्दर को आप प्लानिंग कर रहे हैं पानी को देने के लिए तो फिर उसकी अकाउंटेबिलिटी के लिए आपने क्या सोचा है कि वो कैसे which I think is absolutely an important point to discuss right now. My share is that we have a nice population story over here, which is why planning is important. Because if we are unplanned, then the current situation of Islamabad is when we are talking about it, that in 6 years, we will have to organize it. So that trend is going to continue. I just want to briefly give the example of Hong Kong. Hong Kong is divided into districts, and there are all districts that have a zoning plan, which governs where to go. But the public, as well as the government, can apply to change that zoning. So, those zoning plans constantly working basis to revise all that. Somebody thinks that this place is only going to residential, they want to build something else.
height restriction badha rahi hai, anything they want to change in the plan, the public can apply for it. So similarly, I just feel jo aapka sawal tha ki yahan pe kis tarah se master planning aa rahi hai, kis tarah se hai, so perhaps you know, we don't need to forget about 1960 ka plan and all CLS, but we can revisit the zones. We can further divide Islamabad into smaller zones to break it down manageable, and then draw up some zoning plans for these different districts, and then perhaps make it flexible in a way that would just be on the as required basis where people can apply for changes. That can come from the government and can come from the party. السلام علیکم، میرا نام کاشف ہے، ایس ڈی پی آئی سے. میں جسٹ ڈرا آف آپ کی ٹینشن چاہتا ہوں کہ انوائرمنٹل ایشوز ہیں، خاص طور پہ کرشی کے ایشوز ہیں جو مارٹلا پہاڑیاں آس پاس ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ سے سارا اسلام آباد جو ہے وہ آپ کا وہ پولوشن کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں. اس کی جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو لینڈ گریبنگ ہے اور اس سے مختلف یعنی کہ جو نان سیکٹرز ہیں، سی ٹی کے نان سیکٹرز، وہ امپورٹنٹ چیز ہے. اور دوسرا جو ہے یہ ایک پاور پالیٹکس ہے اسلام آباد میں مختلف اسٹیک ہولڈرس میں، اور آپ کے جو میرے بھی خبروں میں اخبار میں دیکھا بھی ہے کہ آپ کی مارٹلا پہاڑیز جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر آنے والی ہے، وہ پالیسی کیسے کیسے آپ مینٹین کریں گے؟ میں یا تو آپ پروڈکٹ اینڈ پرووائڈ کرتے ہیں کہ پروڈکٹ اینڈ پرووائڈ یا ڈیمانڈ مینجمنٹ، دو ہی چیز ہے. ڈیمانڈ مینجمنٹ میں یو نیڈ اے ڈیٹا مائننگ سارٹ آف تھنگ، سو دیٹ پانی کے ایشوز ہیں جو مرضی جس کے ایشوز ہیں اب بیس آن دا ڈیٹا. ڈیٹا مینس ٹرانسپورٹیشن کرنا، میری پھر ٹرانسپورٹیشن پلاننگ ہے. ٹرانسپورٹیشن بیسک تھنگ ہے جو کہ ہر بند سپورٹ، کہاں سے لوگ آتے ہیں، کدھر جاتے ہیں، وہ ریجن کیا ہے، ڈیسٹینیشن کیا ہے، ٹرپ جنریشن کیا ہو رہا ہے، دین بزنس ایکٹیویٹی اس لحاظ سے، دین اس کی اکنامکس چاہے وہ مائکرو یا میکرو لیول پر ہے. فرسٹ تھنگ از کہ ہمیں جب ہم ماسٹر پلاننگ ڈیفائن کرتے ہیں تو ہمیں ڈیفائن کرنا چاہیے کہ ہم کرنا چاہتے ہیں پریڈکٹ اینڈ پرووائڈ، پھیلاتے جائیں شہر انڈیا تک لے جائیں، بی ایس ایس بن رہے تو انڈیا تک لے جائیں، یا ہم اس کو ڈیمانڈ مینجمنٹ کے تھرو. When we are talking about demand management, then we need to discuss about data mining. If data ke upar kaisa implement karte hain, aur hamare paas koi national level par koi data base nahi hai. And second ek bahut chhota sa argument hai, this is related ke jab hum bhi iska master planning ko discuss karte hain, to ek data base jab tak nahi hoga hamare paas, hum aage proceed nahi kar sakte. So there are just some point here, there are suggestions. ماسٹر پلاننگ میں جو ان فیوچر کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ایک کرنٹ سچویشن ہے اور ایک فیوچر کو کس طرح فیوچر میں جب یہ ماسٹر جسٹ ون مور تو ماسٹر پلاننگ بناتے ہوئے جب پالیسیز انٹرسٹیٹ کر رہے ہوں انہیں کنسیڈر کریں دنیا کہاں تک جا رہی ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، روبوٹکس، آٹونومس وہیکل، ہم ماسٹر پلاننگ میں یہ ساری چیزیں ہمارا انفراسٹرکچر اس قابل ہے کہ ہمارے پاس اب یہ اٹریکٹ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ پہلے ہم نے وہ سہولیات دی،
میرے خیال سے آپ کو پلاننگ صرف اسلام آباد کے حوالے سے نہیں کرنی چاہیے، تو براڈر دیکھنا چاہیے. یہاں کوئی انسٹیٹیوٹ پہلے تو اسے بنایا تاکہ ہم لوگوں کو یہاں آنا ہی آپ کریں. اب تک یہی چیزیں یہی ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ مجھے اپنے علاقے میں ملتا ہوں، میں اسلام آباد میں کیوں آتا؟ میری وجہ سے چاہے اسلام آباد روڈ پر یہاں کے لوگ آگے آتے ہیں. وہاں کوئی پوچھ رہا تھا وہ ہاں ان کو دیجیے جی. Let the lady speak now. Someone is speaking right. The question is how child friendly Islamabad is. Your planning for child friendly Islamabad is. As a consumer, I can find it. I have a mother of two. The second question is related to the first one. How poor choice the city is. Aap move kare private school for the residential area. ریسرچ کہتی ہے کہ جو بچے کلوز پراکسیمیٹی میں رہتے ہیں اسکول سے ان کی اپورڈ موبلٹی ہوتی ہے. اگر آپ موو کر دیں گے تو وہ پھر دو چوائس بنا رہا ہوتے ہیں. آپ نے شاید سنا نہیں کہ یہ سٹی ایڈمنسٹریٹو سٹی ہے، تو اس میں چلڈرن ناٹ الاؤڈ. آپ کا اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ ماسٹر پلان کریں تو کتنا ایویڈنس بیس آپ کسی میں دیتے ہیں؟ یہ جتنی ایڈمنسٹریٹر ہے آپ کو بہت 3 hours میں 15 minutes فیض آباد بند کر دیتے اور پھر دے کے آپ کو اس سٹی کی پلاننگ. چلے جی آئی تھنک ٹھیک ہے. سوری دس لیڈی ہوز ہیڈ ہر ہینڈ ریز فار ا ویری لانگ ٹائم. کون جی پلیز پلیز جی کریے بولیے. السلام علیکم. ربیہ صداس فرام برٹش گورنمنٹ فاؤنڈیشن. بیکاز دی ہیش ٹیگ سیز وی وانٹ ٹو ری امیجن اسلام آباد. جی سو ا فیو سجیشنز دیٹ آئی ہیو نوٹس اینڈ وڈ لائک ٹو شیئر ود پلیز. ویئر لکی دیٹ اسلام آباد از ا واکیبل سٹی. گو ٹو اینی ادر سٹی دیر از واکیبل. اسلام آباد از واکیبل. There is little bit walkable. There are it's walkable. Acha chalo okay. I'll buy me it. Ha. The footpaths available hain. Acha chalo. They are there, but it's not. That is the thing that we need to at least maintain for the future. We need to have better footpaths. We need to have better places where we can easily walk, safely walk. Inclusivity ki baat aati hai to acha mard ke saath aasani se walk kar sakte hain. Aurteen ke liye zara mushkil ho jati hai, especially. One thing, another thing is there are no big parking spaces, car parking spaces. So when you reimagine Islamabad, we would really encourage you to think about where can you have big parking plazas, perhaps in New India, big, and they can be worked. Example hai Rawal Pindi, ke wahan pe it has worked at least in Raja Bazaar. Second thing. And the third thing is, water management ke upar discussion hui hai, but nobody has talked about waste water management. That also needs to be sorted out, because if we have vertical growth upar kare hai, we need to dig down deeper and see to handle whether the infrastructure at the deeper level exists. These are the two suggestions. Thank you very much. ظفر صاحب آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کتنا اس چھوٹی سی کنسلٹیشن میں کتنے سارے ایڈیاز نکل آئے ہیں، تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیسے پلان کریں گے. مجھے بڑے کاموں میں کتنا مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیسے یہ پلاننگ ہو سکتی ہے. تو یہ بتائیے نا کہ کیا کریں گے، تو ہماری کتنی پلان ہوگی کہ نہیں، اور ان کو شارٹیجز ہیں کریں گے کیسے کریں گے. سب سے پہلے میں یہاں جو انہوں نے بات کی تھی جو رابر پنڈی سے ہیں اور اسلام آباد سے ہیں، تو ڈفرینس جو کلی کریں کہ رابر پنڈی اور اسلام آباد کا فرق کیا ہے، تو فرق تو صرف پلاننگ ہی کا ہے. پلاننگ کیا ہوتی ہے؟ پلاننگ یہ نہیں ہوتی کہ آپ ایک گھر ہے سنگل اسٹوری ہے، اس کے ساتھ آگے 5-story پلازا ہے، اس کے ساتھ آگے انڈسٹری چل رہی ہے، اس کے ساتھ آگے جو ہے نا وہ اسکول کھلا ہوا ہے، بیچ میں جو ہے نا وہ دکانیں بھی کھلی ہوئی ہیں، ایوری تھنگ جو وہ مکس ہے. تو یہ ساری چیزیں نہ کہیں سالڈ ویسٹ کلیکشن کی جگہ ہے، نہ کہیں واٹر ڈرینیج سیور ڈرینیج ہے، اس کی وہ چیزیں ساری ایوری تھنگ جو ہے وہ پلان کا جو حصہ ہوتا ہے، جو پلان کمیونٹی ہے جہاں پہ رہتی ہے، اس کو ساری کمپوننٹس اویلیبل ہوتے ہیں. آپ بار بار واکیبلٹی کی بات کرتے ہیں کہ جی اسلام آباد واکیبل سٹی نہیں ہے. ہو سیز کہ اسلام آباد واکیبل سٹی نہیں ہے؟ اسلام آباد کا بیسک کانسیپٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ ایک نیبرہڈ ڈیزائن کیا گیا ہے، وہ
4 स्क्वायर किलोमीटर का है, उसके अंदर हर चीज बंदे ने वॉक करनी है, उसकी हर चीज जरूरत की वही मौजूद है, आपको उससे बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है। दूसरी बात जो है कि बच्चों के स्कूल के लिए भी इस्लामाबाद वह शहर है जिसमें 5 मिनट की वॉक के ऊपर बच्चों का स्कूल मिल जाता है। कहाँ है क्या, लाहौर में है, कराची में है, रावलपिंडी में है, कौन सा शहर है जहाँ पे 5 मिनट की वॉक के ऊपर स्कूल जो है वो मिल जाता है। प्रॉब्लम इज क्वालिटी एजुकेशन। आप इस्लामाबाद का G7 सेक्टर देख लें, इस G7 सेक्टर के अंदर कोई 20 के करीब स्कूल हैं इसके अंदर, मतलब ऐसी कोई अब कितना वो सेक्टर है जिसके अंदर जो है ना वो उसको वॉक करने की जरूरत है। वॉक करने उसने किस लिए जाना होता है, उसने अपनी डेली यूज की चीजें खरीदनी है, स्कूल उसने जाना है, उसने जो है ना वो वॉक करने जाना है, गेम करने जाना है, हॉस्पिटल जाना है, तो एवरीथिंग तो उसको वो अवेलेबल है। बाकी उसकी जो है वो जॉब की बात है या उसने कुछ स्पेशलाइज चीज के लिए जाना है तो वो तो उसको अपने चॉइस के लिए उसको ट्रैवल करना पड़ेगा, गाड़ी लेनी पड़ेगी, वो तो उसको ये नहीं हो सकता कि हर चीज उसके घर के पास जो है ना वो उसको अवेलेबल हो। तो ये तो चीज होगी बात के शहर जो है ना वो कैसे इंक्लूसिव होता है। बाकी वाटर स्केर्सिटी की बात हुई है, वाटर डेफिनेटली ये शॉर्टेज है यहाँ पे इस्लामाबाद के अंदर, उसके लिए प्लानिंग जो है ना वो मुख्तलिफ तरह की गई है, वाटर कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज हैं, वाटर रिसाइकलिंग है, रीयूज ऑफ वेस्ट वाटर है, उसके लिए भी वो बनाई गई हैं। तीसरी बात जो है ना कि वाटर ट्रांसपोर्टेशन फ्रॉम इंडस, हमारे यहाँ कोई अनफॉर्चुनेटली इतना बड़ा रिजर्वायर नहीं है कि जो पानी जो है फ्यूचर नीड, अभी हम इस वक्त 20 लाख हैं, 98 में हम 8 लाख थे और अभी 10 साल बाद हम डबल हो जाएंगे, 40 लाख हो जाएगी पॉपुलेशन। ठीक है, इन सारे के लिए हमें जो है ना वो मैनेज करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी, रिसोर्स भी। दूसरी बात है रावलपिंडी, क्योंकि रावलपिंडी एक शहर है जो कि ओरिजिनली डॉक्सी डेस्क का प्लान के मुताबिक अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाता तो आज शेप शक्ल ही और होती शहर की, ना यहाँ पे बनीवाला होता, ना यहाँ पे बाराकू होता, ना यहाँ पे कच्ची वादियाँ होती। तो ये सारी चीज़ें जो है वो जब हमने रावलपिंडी को डिटैच कर दिया और उसको बिल्कुल खुला छोड़ दिया और इस्लामाबाद की प्लानिंग की वजह से इस्लामाबाद जो है वो ज़्यादा अट्रैक्ट किया और सारी की सारी ग्रोथ जो है टूवर्ड इस्लामाबाद की तरफ वो आनी शुरू हुई। फिर उसके साथ जो ही एक ग्रोथ सेंटर बनता है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट बना, डेवलपमेंट सारी उधर को शुरू हुई थी और वो उसके प्रॉपर प्लानिंग ना होने की वजह से आस पास जो है बात हुई। दूसरी एक और बात हुई कि हम सिटीज को कितना फैलाएंगे, इस्लामाबाद की एक लिमिट है, सिटी लिमिट है 906 स्क्वायर किलोमीटर, इसी के अंदर इस्लामाबाद है जो इसने प्लान किया गया है और फर्दर उसकी रीप्लानिंग भी सारी की सारी वो इसी सिटी के अंदर हम कोशिश कर रहे हैं कि इसके अंदर करें। बाकी जो इर्द गिर्द ग्रो हो रहा है वो रावलपिंडी है जो कि दूसरी अथॉरिटीज है जो अपने प्लान नहीं बना पा रही, अगर बना रही है उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पा रही, जिसका सारे का सारा जो है ना वो प्रेशर इस्लामाबाद के ऊपर आ रहा है। देखिए जो बहरिया है वो रावलपिंडी के अंदर भी है, इस्लामाबाद के अंदर भी है। ठीक है, और उसको बाकायदा एक स्ट्रेटजी के जरिए कि पब्लिक सेक्टर के ऊपर हाउसिंग का प्रेशर रिड्यूस करने के लिए सिर्फ बहरिया ही नहीं है इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर गुलबर्ग सिटी भी है, इस्लामाबाद के अंदर स्वान गार्डन भी है, इस्लामाबाद के अंदर मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव सोसाइटी बात कर रही है। इन सोसाइटीज ने जो हाउसिंग प्रोवाइड की है वो जो इस्लामाबाद में सीरियल प्रोवाइड की उनसे वो ज़्यादा है उनका शेयर और वो लोग वहाँ पे रह रहे हैं, ये सारी अंडर द प्लान सारी की सारी स्कीम है। अगर आप देखिए एक तरफ बहरिया बन रहा है या गुलबर्ग बन रहा है, साथ में अगर गोरी टाउन या बाराकू डेवलप हो रहा है तो कौन सी चीज़ बेहतर है, क्या बाराकू को आप बेहतर करेंगे कहेंगे या कि आप बहरिया को कहेंगे, या मतलब ये चीज़ें जो इस वक्त आपको अगर महंगा नज़र आ रहा है जिसकी कहा जाता है, पता है ना कि डेवलपमेंट हुई है उसकी रीसेल होते होते वो जो है ना वो महंगा होता गया। एक और बात जो इस्लामाबाद की गवर्नमेंट के साथ जिसके मैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज के साथ मैं उसको डिफर करता हूँ कि हम इस्लामाबाद में यहाँ खोल देते हैं कि जी सेक्टर एक सीटी ने डेवलप किया उसके अंदर 5 लाख प्लॉट हैं तो पूरे पाकिस्तान से हम एप्लीकेशन बहुत सारे होते हैं कि जी आप जो है ना वो यहाँ ये इसका डाउन पेमेंट है तो इसकी जो है ना वो एप्लीकेशन आएँ, पूरे पाकिस्तान से 5 लाख एप्लीकेशन आ जाती हैं तो जो इस्लामाबाद के अंदर जो बंदा रहता है उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। और फिर जो बंदा कराची में रहता है, क्वेटा में रह रहा है, लाहौर में रह रहा है, फैसलाबाद में रह रहा है, उसने तो यहाँ नहीं आके रहना,
اس نے تو اس کو ریسیل کرنا ہے پروفٹ میکنگ کے لیے. تو اس قسم کی پالیسیز جو ہیں وہ ایک ہیں چیزیں وہ گورنمنٹ کو ضرورت ہے. لیکن اگین ہم اس کی بات کرتے ہیں تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اسلام آباد ہے, چاروں صوبوں کا حق ہے, ہر بندے کا حق ہے کہ وہ یہاں پہ رہے آ کے. تو پھر اس قسم کے پرابلم جو ہیں وہ اسلام آباد جو ہے وہ کہاں, یہ 8 لاکھ کا شہر تھا 1998 میں, اب 20 لاکھ کا ہے, اگلے 10 سال میں 40 لاکھ کا ایکسپیکٹیشن ہے. لیکن آئی تھنک یہ شہر اس سے بھی زیادہ وہ ہو جائے گا بڑی جلدی جو ہے نا, وہ اسلام آباد جو ہے وہ میگا سٹی بننے جا رہا ہے. تو یہ سر ہے جس کے لیے پلاننگ جو ہے وہ تو ہمیں کرنا پڑے گی, کوئی نہ کوئی یارڈ اسٹکس ہے وہ لگانا پڑے گی, کہیں نہ کہیں ہمیں کوئی چیز روکنا پڑے گی. تو پھر ہے وہ چیز, یہ نہیں کہ ہر چیز ہر جگہ پہ الاؤ کر دی جائے. آپ روک سکتے ہیں. I think Islam Abad کی جو شکل آپ 60 سالوں میں دیکھ رہے ہیں it owes to the presence of CGA, ورنہ اسلام آباد بالکل پنڈی ہوتا. Very good point. Very good point. They deserve this recognition. Put it slightly differently, it's an over-regulated city. What is the public جس کو ہم انکلوسو کرنا چاہ رہے ہیں, ہماری پبلک کی اپنا میچورٹی لیول کیا ہے. آپ دیکھیں ہم ٹک ٹاک کے ساتھ حال کیا ہے بچوں نے اپنا دوبارہ برٹش. ابھی ہم نے اوپر چائے پینے جانا ہے, چائے پہ بڑی باتیں ڈسکس کر لیں. لیٹس گیو دا پینل ا چانس ٹو گیو دیئر کلوزنگ ریمارکس دین وی گو. اچھا میں دو تین چیزیں ہیں, یہ جو ہے نا لوگوں کی مینٹیلٹی ٹھیک نہیں ہے میرے خیال ہے, اس کے لیے جو ہے نا دوبارہ برٹش کو کہنا چاہیے آنے اور کالونائز کریں جو ہے نا وہ آگے آنے سے. چائنا سے ہم کہہ دیتے ہیں, ابھی کہہ رہے ہیں دیٹس ا بیٹر آپشن. اچھا ابھی اس میں دو تین باتیں ہیں جو انہوں نے ظفر صاحب نے کہا, واقعی ایڈمنسٹریٹو سیٹ بنایا گیا تھا. تو اب آئی ہیو جسٹ اے فیو کوسچنز. آپ دیکھیں میں ابھی عمران سے پوچھ رہا تھا کہ 4 سے 5 ہزار سرکاری گھر ہیں اسلام آباد میں, اور کوئی لاکھ کے قریب جو ہے نا وہ سرکاری ملازم ہیں جو ادھر کام کرتے ہیں. وہ کہنا رہا چاہے گورنمنٹ, میں بھی دلی میں رہتا تھا, میں بھی اسلام آباد نہیں رہ سکا. تو یہ ایڈمنسٹریٹو سیٹ تو بن گئی, تو اب یہ جو سارے لوگ ہیں یہ کدھر رہ رہے ہیں؟ تو ایون ایڈمنسٹریٹو سیٹ کا بھی فنکشن پورا نہیں کر پاتی ہے اسلام آباد کی جو ایگزسٹنگ پلاننگ ہے. اچھا جو لوگ جن کے جو اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں, چلے گورنمنٹ والے لوگ ہی صحیح, ان کے بچے ہیں آگے, وہ کیا کریں؟ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ کام پر جائیں, وہ کیا یہ شہر چھوڑ جائیں بعد میں کہیں اور چلے جائیں؟ اچھا ان کا بچہ جو ہے وہ اگر اسے آئی ٹی سیکھ لی, وہ کوڈنگ کرنے لگتے ہیں, وہ صاف اپنے دو دوست بناتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ لیٹس ہیو آئی ٹی کمپنی, میں اپنے گھر کے اوپر لیپ ٹاپ بیٹھوں اور میں کام کر لوں. وہ بالکل ایک بچہ ہے, بٹ ہی آر شی از ناٹ الاؤڈ, کیونکہ وہ ریزیڈینشیل ایریا میں بیٹھا ہوا ہے. کمپنی بزنس از ناٹ الاؤڈ ایٹ گوئنگ. اچھا وہ گھر کے اوپر نہیں الاؤڈ ہے, ریزیڈینشیل گھر کے اوپر بزنس سب بند کروا دیے ہیں. اچھا وہ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں جو بیوروکریٹس کے گھروں پہ کام کرتے ہیں وہ کام کر رہے ہیں اسلام آباد میں. اچھا وہ پیٹی میں رہ جا کے. اچھا یہ تو بلو ایریا. مجھے تو سروینٹ کوارٹر جتنے بنے 5-4 تو ٹوٹل ہیں. اچھا اب لاسٹ اس میں یہ ہے کہ جو امپورٹنٹ بات ہے, یہ جو بلو ایریا میں جو کام کرنے آتے ہیں, جو ساری چیزیں بیچتے ہیں جو ہے وہ ان کو, یہ دکانوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سبزیوں والے, یہ کہاں پہ رہے ہیں اسلام آباد میں؟ تو دس سٹی ایڈمنسٹریٹو سٹی کے ساتھ بھی ایک اکنامک ایکٹیویٹی چاہیے ہوتی ہے. اگر وہ نہ ہو تو وہ ایڈمنسٹریٹو سٹی بھی نہیں رہتا. اس وقت واشنگٹن ڈی سی جو ہے وہ پورے امریکہ کی جو آئی ٹی کا ہب بنا رہے ہیں, اسے وہ ڈیٹا سینٹر بنا رہے ہیں. ابھی انہوں نے ڈیٹا کی بات کی, امیزون نے وہاں ڈیٹا سینٹر کھولا ہوا ہے. دے آر ورکنگ ود دا گورنمنٹ. یو نیڈ دیز بزنسز ٹو پرفارم ایون ایڈمنسٹریٹو فنکشن. تو وہ ایڈمنسٹریٹو فنکشن کے لیے ابھی اسلام آباد کا مکس چینج ہو گیا ہوا ہے. نیا پلان should incorporate new economic mix جو آپ نے raise کیا ہے. Sir, یہاں پہ کھوکو کی بات کر رہے ہیں, ان سے بھی دیتے ہیں کھوکو. آگے جا کے بات کریں گے عمران صاحب, جو آپ کو دیں گے. Just to note that, Kehi, that you asked a question on the base of that. And your answer was, this question is why Islamabad is expanding. Issue that CD currently, that, you know, the model is that we generate revenue from opening new sectors and selling the plots. So this is the basic thing, this is how that CDA earns the money and gives the services to the citizens. The issue is that, as you know, that Sir Parisa has spoken,
then we need to identify and explore some other economic base also, other than the administrative city, so that while there is a serious intention to go and further expand horizontally, that can be slightly catered for. एक मैं लास्ट जब कहना, हम ये मार्ग अलग ही जैसे खेल करते हैं ना कि ये एनवायरमेंटल के लिए बड़ा, तो ये मली एक्सप्रेस वे पे जाके देखें जरा, उसके ऊपर जो पहाड़ियां पे पहाड़ियां कटती जा रही हैं, जो रोड पे कटती जा रही है, उस पर कोई एनवायरमेंटलिस्ट नहीं खड़ा होता, लेकिन ये जो ही मार्ग अलग पे करते हैं, तो दिस इज समथिंग दैट वी नीड टू थिंक कि हम क्या कर रहे हैं. I would suggest all the pirate students to try to acquire original document made by Tuxedos. मैं तो अपने पूरे professional career में वो document नहीं दे सका, वरना शायद मैं भी Tuxedos पे मार गया था. दूसरा important point ये है कि तकरीबन 300-350 master plan पंजाब में बने हैं पिछले 20-30 सालों में. 75 से onwards. तो इस पर कोई भी रिसर्च नहीं हुई कि व्हाट दे दीज मास्टर प्लान है बजट, कितने इम्प्लीमेंट हुए हैं, उनका कंट्रीब्यूशन क्या है. तो इस पर भी अगर कोई प्लानर में से कोई रिसर्च कर सके हमारे स्कूल में से, तो वो हमें पता चलेगा कि हम हमें फिर मास्टर प्लान चाहिए या नहीं. तीसरी बात है, आई डोंट वॉन्ट टू प्ले अ बैड कॉप फॉर प्लानिंग थिंग एनी मोर. मेरा सिर्फ मसला यह है कहने का, जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि वो जिस किस्म की डांटिंग किस्म की एक्सरसाइज करनी चाहिए है, वी शुड मूव टू दी स्मार्टर लोकलाइज्ड इंटरवेंशन, जिससे जिस तरह बार्सिलोना के सुपर ब्लॉक्स अगर आप देखें तो एक वीडियो किसी ने शेयर की थी, उस टाइप की हमें इंटरवेंशन चाहिए. एंड द लास्ट पॉइंट इज ये इसमें जो अर्बन प्लानिंग में एक रिसर्च का बड़ा वो फुकदान है, इस पर रिसर्च नहीं होती. हम सब वो बातें जो है ना वो थोड़ी हवाई होती है हम लोगों की कि मास्टर प्लान ने ये अचीव कर दिया और सिटी ये हो गए. तो जब तक हमारे पास रियल डाटा नहीं होगा और इंक्लूसिविटी नहीं होगी, तो हम वी कैन नॉट अचीव एनीथिंग. थैंक यू वेरी मच. एक सेकंड जी, ये अब खत्म कर ले, मेरा ख्याल ऊपर जाके काफी बात करेंगे. डिसेबल लोग हैं उनके लिए कि क्या प्रोविजन है हमारे मास्टर प्लान में बिल्डिंग्स के हवाले से ओवरऑल. ओ यार, एबल के लोगों के लिए नहीं, तो उन लोगों के लिए क्या खुदा के वास्ते यार, चलता फिरता बंदा बन जाता है. अच्छा, वो जो आप रेगुलेशंस की सब बात कर रहे हैं, हम जस्ट वन थिंग आई वांट टू फोकस ऑन कि एक तो आई डोंट अंडरस्टैंड कि हम कहां गलत हो गए, कि हम ब्लेम गेम पे आ गए. इट्स नॉट सीडीए वर्सेस अस, वी आर ऑल इन दिस टुगेदर, वेयर सिटीजंस, वेयर एडमिनिस्ट्रेटर्स, एंड द होल पॉइंट ऑफ दिस डिस्कशन टू बी ऑन द सेम पेज, व्हिच आई फील लाइक इज इम्पॉसिबल. बट एनीवेज, जो आपने डिसेबिलिटी वाली बात की है, एक्सेसिबिलिटी की डेफिनेटली प्रोविजंस होनी चाहिए, लेकिन चले एक्सेसिबिलिटी की नहीं है, जिन चीज़ों की प्रोविजंस है वो फॉलो हो रही है. हैव यू एवर वॉक्ड इनटू अ ब्लू एरिया बिल्डिंग? हैव यू एवर? आई फील लाइक मैं तो खौफ खाती हूँ बिल्डिंग्स के अंदर आते हुए. सो माई पॉइंट इज कि यू कैन मेक अ कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट, यू कैन मेक द मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट इन द वर्ल्ड, बट इफ इम्प्लीमेंटेशन में अगर हम लैक कर रहे हैं, there's only so good that so much that you can do. And I'm not suggesting CDA or MCI or anyone is not doing a good job. There are a lot of political pressures and we do acknowledge that, and we're happy that whatever of the initial idea of the master plan was, usme se kuch na kuch preserve hua hai. But my point is that, like you said, we don't need to start from scratch. Ek baat bas jo main kehna cha rahi hu ki hum baar baar kehte hain Lahore se zyada walkable hai Islamabad. Bhai hoga, you had a blank canvas. Even if you followed a 50%, तो ये कोई मार का नहीं मारा हमने अगर हम ज़्यादा walkable हैं लाहौर से या कराची से. Those are organic cities, where an artificial design cities, we had a blank canvas. And if we failed, इसका मतलब है कोई ना कोई problems administration में भी रही हैं, कोई ना कोई problems planning theory में भी रही हैं, और कोई ना कोई problem उसकी constant updating में रही हैं. So our concern with master plan is only 10 years, 20 years, 30 years वाली, 60 years वाला हमें time period क्यों देना पड़ रहा है. For instance, Shani's had a very good point. I also raised it at some point ki smaller manageable units. So my point is local government ko hame empower karne ki zarurat hai. Somebody asked me ke participation ke liye kya hona chahiye. There are a million theories out there. I don't want to talk about any. I want to talk about best practices. Kyunki baat wo hai jo duniya mein ho raha hai, hum shayad wo to kar sakte hain. Theoretically aap 100 baatein kar sakte ho. Shani gave an example where you as a citizen have the authority to actually apply for a new for a change in the zoning. So smaller manageable blocks, हमारे पास
यूनियन काउंसिल्स हैं, हमारे यूनियन काउंसिल्स का इस वक्त सिटी प्लानिंग में क्या रोल है, आई डोंट नो, मुझे एटलीस्ट नहीं पता. देयर लोकल गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स, पहला लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2015 में आया था, उसके बाद अब दोबारा रिवाइज होते जा रहे हैं. सो आई लाइक द आइडिया दैट देयर इज सम डिबेट ऑन दिस, बट डेमोक्रेसी इन प्लानिंग विल कम इफ यू एम्पावर द लोकल गवर्नमेंट. And then at the same time the duplicacy and the overlap in mandates जो MCI और CDA में आ जाते हैं, जो local government और in administrative इदारों में आ रहे हैं, the government really needs to get down and make sure कि जब तक वो duplicacy रहेगी तब तक blame game चलता रहेगा. So the problem is not necessarily only master plan or only CDA. There are too many important elements to this machinery that have to work together. And participation comes with local government key empowerment, which is something that's most important. Right. Thank you very much, Ji. I think we had a very fruitful discussion. Nadeem sir, Rawalpindi wali jo baat ki thi, usme metropolitan regions hote hain puri duniya mein. That is one theory that I would now kind of encourage ke, and they haven't, that it's not something new, it's a very purana plan. Doxidus ne bhi kiya tha, we decided to scratch it. So the problems that we have is because we decided to pick and choose. हमने पूरी की पूरी चीज़ को इम्प्लीमेंट भी नहीं किया, एंड देन ऑब्वियसली द रिक्वायरमेंट्स चेंज एंड द कैरेक्टर चेंज. सो यू एज स्टूडेंट्स ऑफ पाइट शुड रीड अबाउट मेट्रोपॉलिटन रीजन्स, हाउ दे डेवलप्ड, हाउ मल्टीपल एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज वर्क टुगेदर, एंड देयर इज वन ओवरआर्चिंग अथॉरिटी दैट मेक श्योर दैट वंस initiatives don't kind of threaten another administrative boundary. So that means thank you. I think you ऊपर चाय मिल रही है, let's go for tea. It's been a good session. मैं छोटी सी एक बात कह रहा हूँ, दो बातें छोटी सी. एक तो बड़ी सिंपल बात है कि मेरा शहर लाहौर है, और लाहौर की हम बड़ी बातें करते हैं, जिन्हें लाहौर की लिखी और जमिया नहीं है. लाहौर एक वाला शहर है, फैज का शहर है, माशाल्लाह लाहौर बड़ा चैम्पियन है, उर्दू दादा है, पता नहीं चीज़ कुछ हो गया लाहौर से. मैं आपको बता दूँ मेरे लाहौर की क्या कैरेक्टर है, वो थैंक्स टू मास्टर प्लान. मास्टर प्लान ने ये हमें लाहौर नया दिया. पुराना लाहौर वाकई इकबाल का शहर था, पुराना लाहौर वाकई जिन्हें लिखा नहीं जमिया नहीं है. पुराना लाहौर बहुत अच्छा था, मुझे बचपन में याद है, मैं साइकिल पर फेरा करता था, पैदल फेरा करता था, सब कुछ ठीक था लाहौर. अब मेरा शहर लाहौर का ये जी मास्टर प्लानिंग सफर था, उनके आप इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई ना मास्टर प्लान में. बात ये है ना कि आप प्लान बना लेंगे, उसको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो मास्टर प्लान को ब्लेम करेंगे. दिस इज रॉन्ग. मेरा शहर लाहौर इस वक्त ये है, थैंक्स टू इम्प्लीमेंटेशन, मेरा शहर लाहौर इस वक्त 8 गोल्फ कोर्सेज है, 8 पोलो ग्राउंड, एक गोल्फ कोर्स 250 एकड़ का होता है, एक पोलो ग्राउंड 10 एकड़ का होता है. मेरे शहर लाहौर में मास्टर प्लानिंग ने इम्प्लीमेंटेशन किया कि लाइब्रेरी कोई नहीं बनने दी, स्कूल कोई नहीं बनने दिया. मास्टर प्लान ने माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात की है कि मेरे शहर लाहौर में कोई फ्लैट नहीं मिलता, फ्लैट बड़ी मुश्किलों से मिलता ही नहीं, अगर मिलता है तो वो मैंने बनवाए थे, वो 8 करोड़ के लड़ लड़ के मास्टर प्लान है. सेकेंड थिंग आई वॉन्ट मेक इज माशाल्लाह जफर साहब ने बड़ा अच्छा कह दिया, नौकरों की 7 क्वार्टर है भाई, नबी साहब आपको क्या चाहिए और नौकरों की 7 क्वार्टर है, खत्म होगी बात. आप क्यों सोच रहे हैं नौकर तो 7 क्वार्टर में है, तो मेट्रो से आ गए उसमें अपनी वो मेट्रो लेके खींचे ले दी, उसके लिए मेट्रो बना दी. बाकी ये है कि मैं इस्लामाबाद आया हूँ, मैं यहाँ इस्लामाबाद 3 स्टेट्स लगा चुका हूँ, मैं इस्लामाबाद यहाँ तक घर भी खरीद सका, मगर माशाल्लाह इट्स सो वेरी एक्सपेंसिव, वेरी लो आया, मैंने पेंशन का बारे में फर्क होगी आपके लिए पूरे पाकिस्तान में कोई घर नहीं होगा, बिकॉज हमने मास्टर प्लान किया. एक सिंपल सी चीज है, इकोनॉमिक्स का प्रिंसिपल, को मोटी बात नहीं, बड़ी सिंपल बात है, वो ये है कि डिमांड एंड सप्लाई. अगर आपने सप्लाई रोक दिया, जैसे ये कहते हैं 2 बेडरूम से ऊपर कुछ नहीं बन सकता, 2 फ्लोर से ऊपर कुछ नहीं बन सकता, 1 यूनिट होगा बस, नहीं सब रहेंगे फ्लैट में रह नहीं सकते, तो ऑब्वियसली किसी को घर नहीं मिलेगा, बिकॉज प्राइस ऊपर रहेगी. ये ग्लेजर ने भी प्रूव किया, बहुत लोगों ने प्रूव किया, दैट्स अ फैक्ट, एम्पिरिकल फैक्ट प्रूव. अभी कहते हैं पिंडी बड़ा ख़राब है, इस्लामाबाद बहुत अच्छा है, मैं कहता हूँ इस्लामाबाद माशाल्लाह बहुत अच्छा है, वॉकेबल ना कहें प्लीज़ इस्लामाबाद. मैं बड़ा वॉक करता हूँ शहरों में, इस्लामाबाद में वॉक ही नहीं कर सकता, बिकॉज सोचा मैं यहाँ से अगर जाऊँगा, मैं इस्लामाबाद या पीडी में शुरू में आया तो मैं यहाँ से आपारा वॉक करता था, किसी को पता आपारा कितनी देर में यहाँ से पहुँच सकते हैं, मुझे पता है 1 घंटा लगता है. ठीक है, आप मुझे बताएं कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से मैंने एफेक्ट जाना कितनी देर लगेगी, तो वॉकेबल तो बिल्कुल नहीं है. ये बात वॉकेबल कहना, इतनी बड़ी स्प्रेड स्प्रॉल जो है वॉकेबल नहीं होती. पिंडी इस्लामाबाद से क्यों बुरा लगता है, लाहौर इस्लामाबाद से क्यों बुरा लगता है, मो मनी स्पेंट इन इस्लामाबाद, मोर ऑफ आर टैक्स गो टू इस्लामाबाद. ठीक है जी, बाकी आई थिंक प्लानिंग और हम गवर्नेंस में चीज़ें या कन्फ्यूजिंग. एक तो प्लानिंग की जब बात करें तो अर्बन प्लानर्स था करके हजार बातें कह देते हैं, जैसे लोग सब करते हैं, बहुत बातें आ जाती हैं. It just shows you that yes, it's a very difficult thing to do.
फिर हम ब्लेम गेम की बात करते हैं कि वो पॉइंट बड़ा सिंपल है, देयर इज मैनेजमेंट, देयर इज प्लानिंग. मैनेजमेंट जरूरी है, मैनेजमेंट हम बनाते नहीं, हम प्लान्स बनाते हैं कंसल्टेंट के जरिए, एडीबी के जरिए, वर्ल्ड बैंक के जरिए वगैरह वगैरह प्लान्स बना लेते हैं. मैनेजमेंट हमारी टफ है, मैनेजमेंट है ही कोई नहीं. एक ही स्टेडियम में चलते हैं, देयर इज नॉट अ सिंगल इकोनॉमिस्ट, नॉट अ सिंगल सोशियोलॉजिस्ट, नॉट अ सिंगल एंथ्रोपोलॉजिस्ट. अर्बन प्लानर्स कहाँ जाते हैं जी, ग्रेड 18 में बैठे होते हैं. अब क्या करें, बट अर्बन प्लानर्स का भी ये पॉइंट है, अर्बन प्लानर्स अपने माइंड सेट से नहीं निकलते. वो चाहते हैं प्लान करना, बिकॉज उनका पावर आ गया, वी आर प्लानर्स. हम इकोनॉमिस्ट 60 में मार खा के, 70 में मार खा के, 2008-09 में मार खा के हमने सीख लिया कि प्लानिंग हम कर ही नहीं सकते. प्लानिंग एक यूजलेस एक्सरसाइज है, इसको बिल्कुल मत करें. ठीक है, तो मैं एक माइनॉरिटी में हूँ, जब माशाल्लाह प्लानर देखकर मैं बहुत माइनॉरिटी में हूँ, तो मैं चुप करके हाथ बांध के कहता हूँ चलो ऊपर चल के चाय पिए. थैंक यू, हमेशा आ जाता है.